Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum everyone. Thank you all for joining us in this webinar on a very important topic, pertinent topic actually, IMF and the Pakistan IMF and the way forward. So we have with us a very distinguished panel of economists to discuss the topic of today's webinar, and it is a privilege to formally introduce them to all the audience, the attendees. So let me please begin with the introduction of Dr. Akbar Zaidi. Dr. Akbar Zaidi is an executive director of the IBA Karachi. Dr. Zaidi is a renowned political economist with an experience of over 38 years of teaching and research in Pakistan and abroad. His areas of interest and research include political economy, development, social sciences, and history. Dr. Zaidi has served as professor at Columbia University, New York, and held a joint position at the School of International and Public Affairs and at the Department of Middle Eastern, South Asian, and African Studies from 2010 to 2020, when he became the executive director of the IBA. Previously, he taught at the School of Advanced International Studies, Johns Hopkins University, from 2004 to 2005 as a visiting professor, and was also associated with the Applied Economics Research Center, University of Karachi, as a senior research economist between 1983 to 96. Dr. Zaidi has written over 80 academic articles in international journals and has chapters in books. Amongst his books are Military, Civil Society, and Democratization in Pakistan, which was published in 2011, The New Development Paradigm, Papers on Institutions, NGOs, Gender, and Local Government, and Pakistan's Economic and Social Development. The Domestic, Religion, and Regional and Global Context, it was published in 2004. So his recent books basically include Issues in Pakistan's Economy, A Political Economy Perspective, published by Oxford University Press in 2015, and co-edited volume entitled New Perspectives on Pakistan's Political Economy, State, Class and Social Change, published by Cambridge University Press in April 2019. So Akbar Zaidi Sahab is a very prolific author, writer. I welcome you, Dr. Akbar Zaidi, to our webinar. Thank you so much for joining us. Always good to come back to the IBA, to the AERC, even if it's on the screen. Professor Dr. Riaz Ahmed Sheikh, thank you so much, Dr. Sahab. I really want to welcome you because you have been very, very kind enough to, you know, whenever we call you and whenever we request you to join us in seminars or in these kind of academic activities, you always respond very positively. Dr. Riaz Ahmed Sheikh is Dean, Professor of Faculty of Social Sciences and Education at Shaheed Zulfiqar Ali Bhutto Institute of Science and Technology, which is popularly known as ZEBIST, Karachi, Pakistan. He has served as editor of peer-reviewed international research journal, Journal of Management and Social Sciences, from 2007 to 2010, and managing editor of Asia Journal of Global Studies, Osaka, Japan. His several research papers have been published in the journals of international repute. He is author of 6 books. His fields of interest are religious extremism, fundamentalism, and civil-military relationship. One of his research papers, Pakistani Military Role in Asian Context, has been chosen as an outstanding author contribution towards award winner at the Literati Network Awards for Excellence in 2010 by the Emerald Publishers UK. So as we can see that Dr. Riaz Ahmed Sheikh is also a very prolific author and writer. The next panelist is not unknown to AERC. He has been very kind enough to have joined us on many occasions. Dr. Aqdas Afzal is also a teacher, a thinker, an intellectual who completed his PhD in economics and social sciences from the University of Missouri, Kansas City, USA, as a Fulbright scholar, and has worked for the Asian Development Bank and the Pakistan Poverty Alleviation Fund.
Having previously taught at Lahore University of Management Sciences, Government College University Lahore, and at the Rockhurst University in Kansas City, USA, Dr. Afzal is presently working as Program Director, Social Development and Policy Program at Habib University, Karachi. So thank you so much, all of you panelists, very honorable for us. Let me, with your permission, let me begin with saying that as per the topic is concerned for today's discussion, ever since Pakistan has come into existence, we have been living off other people's money. Over the last 7 decades, Pakistan's elite have become so used to other people's paying their bills that there is now almost a sense of entitlement that every time they are on the brink of bankruptcy and about to default, the world will come to their rescue and bail them out. So Pakistan is ranked among the top 9 prolonged users of the IMF. Various studies on history of Pakistan's economy, as you may have read about it and you may have you have come across under IMF program, apart from 3 programs, a series of aborted IMF programs have actually concluded that IMF programs caused little benefit, in fact. And in fact, it has adversely impacted our economy. The finance minister has, as you all know, at various occasions, he has expressed exasperation at the conditionality of the ongoing IMF program, which is the 23rd now since 1950. And the main thrust of the program this year is focused on achieving primary fiscal surplus that is consistent with the sustainable path of public debt, building external account buffers and making the power sector financially viable. So apparently, and in a high-level strategic sense, the conditionality appears aligned with Pakistan's main structural weaknesses. I'd like to draw your attention towards IMF press release from Washington, D.C. It was published in March 2021, this year. And I'd like to read out 2 of the paragraphs of this release. And I quote, fiscal performance in the first half of fiscal year of 2021, basically they're talking about Pakistan. Fiscal year 2021 was prudent, providing targeted support and maintaining stability. Now going forward, further sustained efforts, including broadening the revenue base carefully, managing spending and securing provincial distribution contribution, it will help achieve a lasting improvement in public finances and place debt on a downward path. Reaching the fiscal year 2022, that is next year, fiscal targets rest on the reform of both general sales and personal income taxation. I mean, I'd like to remind you that they're basically talking about the reforms of taxation, not they are asking for the increase in the all kinds of taxations. And protecting social spending and boosting social safety nets remain vital to mitigate social cost and garner broad support for reform. Another paragraph in this IMF release coming out of the Washington office, and I read, despite recent improvements, further efforts to remove structural impediments will strengthen economic productivity, confidence, and private sector investment. These include measures to bolster the governance, transparency, and efficiency of the vast state-owned enterprises, boost the business environment and job creation, and foster governance and strengthen the effectiveness of anti-corruption institutions, also completing the much-advanced action plan on anti-money laundering, combating financing of terrorism is essential, unquote. So basically, they're also talking about the FATA situation, and which I think Pakistan has done much, much better in it. And we are aspiring to get out of the gray list of FATA this year, very soon. So my, I would like to invite Dr. Akbar Zaidi to, and I'd like to ask you, sir, don't you think that these recommendations, they are basically, which are basically originating from the IMF Washington office, they are quite sound and sane, but there is an apprehension for me and maybe for you and maybe for some of
who are listening to this, that do we have the capacity and will to seriously work on them? Is it possible? Over to you, Dr. Agbajai. Thank you very much, Samina. मैं ये कह रहा था कि आप इतराज तो नहीं करेंगे अगर उर्दू में और अंग्रेजी में दोनों बोल रहे हैं। नॉट एट ऑल, बिल्कुल भी नहीं। चलें, बहुत अच्छी बात, बहुत शुक्रिया आपका। तो पहले आपका सवाल तो बहुत देर में आता है, उससे पहले बहुत सारी चीजें हैं जो मेरे ख्याल से जो आपने भी एक तमीद बांधी है, आपने भी एक जो जमीन तैयार की है जिसके अंदर हम लोग तीनों चारों बल्कि जाके बातचीत करेंगे और बहस करेंगे। बिल्कुल आपने बिल्कुल सही कहा है कि एक मुल्क जो 23 दफा आईबीए के जो आईएमएफ के पास जा चुका हो और 23 में से सिर्फ 3 प्रोग्राम ऐसे हैं जो मुकम्मल किए गए हों, और जो पाकिस्तान को इसी वजह से वन ट्रांश कंट्री कहा जाता था, यानी कि मुआहदा हो जाता था लेकिन एक दफ़ा पैसे लेके फिर उनसे कहते थे कि अच्छा ठीक है भाई, हम आगे नहीं बढ़ सकते, हमें हिम्मत नहीं है। तो ये अजीबोगरीब बात है, और ये अगर आप देखें, ये बहुत अहम है इस बात पे वजाहत करना कि चाइना ने आखिरी दफ़ा, चाइना ने सिर्फ 2 दफ़ा आईएमएफ से प्रोग्राम्स किए हैं, और आखिरी उनका प्रोग्राम जो था वो तकरीबन 34 साल पहले था 1986। चलें, चाइना बहुत बड़ा मुल्क है, ज़बरदस्त मुल्क है, सारी दुनिया चाइना बनना चाहती है, चलें उसको छोड़ दें। इंडिया ने आईएमएफ के साथ जो आखिरी मुआहदा किया था वो 1991 में किया था, यानी 30 साल पहले उन्होंने मुआहदा किया था, और उसके बाद उन्होंने कहा कि अब हमें ज़रूरत नहीं है, और इंडिया का पर कैपिटा इनकम पाकिस्तान से कम है, उनकी मीशत ज़ाहिर है बड़ी है, आबादी ज़्यादा है वगैरह, लेकिन उन्होंने कहा था कि अब हमें 30 साल के बाद ज़रूरत नहीं पड़ी। अच्छा, तीसरा मुल्क जो आ जाता है वो आता है बांग्लादेश। चले, हम कहते हैं बांग्लादेश बहुत गरीब है वगैरह वगैरह, लेकिन आखिरी दफ़ा बांग्लादेश ने आईएमएफ से पैसे लिए थे वो 2012 में लिए थे, और ये बड़े मज़े की बात है। और ये तीनों मुल्क जो हैं, चाइना, इंडिया और बांग्लादेश, आप अगर इनकी ग्रोथ रेट देखें तो जब आईएमएफ साथ नहीं है इनके 30 साल से 20 साल से 9 साल से, इनकी ग्रोथ रेट बहुत आगे बढ़ी, बहुत तरक्की की है। ग्रोथ रेट तो छोटी सी चीज़ है, इट्स जस्ट वन इंडिकेशन, एक सिंबल है मुल्क की तरक्की का, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि चीन, हिंदुस्तान और बांग्लादेश ने पाकिस्तान से कहीं ज़्यादा तरक्की की है, चाहे वो सोशल डेवलपमेंट हो, इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो, इकोनॉमिक ग्रोथ हो। और ये तीनों जो बड़े ममालिक हैं, और दो उनमें से बहुत ही बड़े, दुनिया के दो सबसे बड़े ममालिक हैं, इन्होंने पाकिस्तान आईएमएफ के बगैर तरक्की की है। हम हैं, क्या मैं क्या कहूँ, हम हैं कि हर दूसरे साल तीसरे साल आईएमएफ के पास होते हैं और हमारी ग्रोथ रेट -0.5% होती है। चलें, कोविड का बहाना इस्तेमाल कर लेते हैं, उससे पहले वाले साल 1.9% होती है, इस लेवल पे होती है। हमारी जो एवरेज ग्रोथ रेट है, जो एक ज़माने में कहा जाता था कि 5% से ज़्यादा है, अब वो गिरकर 3.8% हो गई है ओवर अ लॉन्ग टर्म। तो हमारी ग्रोथ रेट कम होती जा रही है, हम आईएमएफ के पास ज़्यादा जा रहे हैं। ये अजीब बात है कि कोई हेरोइनची है, कोई ड्रग एडिक्ट है, वो दुबला हुए जा रहा है, और हम कह रहे हैं कि दुबला हो रहा है, लेकिन वो वापस जाके वही ड्रग्स इस्तेमाल कर रहा है क्योंकि वो खुश रहता है दो घंटे के लिए, और वो सो जाता है, अब वो बड़ा फिर खुश होता है, कहता है कि अब मैं क्या करूं, फिर और ड्रग्स लेते हैं। तो पाकिस्तान की इकोनॉमी है एक एडिक्टेड इकोनॉमी, एडिक्टेड टू द आईएमएफ, और जैसे आपने कहा, एडिक्टेड टू ऑल काइंड्स ऑफ एड। 1950 से अगर हम शुरू करें तो उस वक्त से पाकिस्तान की मईशत, और पाकिस्तान की मईशत जब हम कहते हैं, इसमें हुक्मरान जो इलीट जिसकी आपने बात की, मैं उसको हुक्मरान कहूँगा, वो ज़्यादा बेहतर लफ्ज है, चाहे वो फौजी हों, चाहे वो नीम फौजी हों, चाहे वो सिविलियंस हों, चाहे वो टेक्नोक्रेट्स हों, उनकी एक ही आदत रही है कि आईएमएफ से किस तरह जो है एड ली जाए, लोन्स लिए जाएं, कर्जे लिए जाएं, और इस पर मईशत चलती आई। अच्छा, एक तो ये बात होगी कि बिल्कुल हम हेरोइनशी की तरह आदि हैं, ये एक नशा है, 2 मिनट के लिए खुश हो जाते हैं कि हाँ हमारी ग्रोथ रेट कितनी अच्छी हो गई, उसके बाद जब हमें वापस पैसे देने पड़ते हैं, हम कर्ज पे पड़ जाते हैं, हम कहते हैं हमें और ज़रूरत पड़ती है, हमें मज़ीद कर्जे लेने पड़ते हैं पुराने कर्जे देने के लिए। ये
जो है पाकिस्तान का हाल है और इसमें आईएमएफ सबसे पेश पेश होता है, कहता है कि हाँ आपको और पैसे चाहिए बिल्कुल ले लें। अच्छा एक तो ये हिस्सा हो गया कि ये एक आदत सी है जिसमें हम फंस गए। दूसरा जो आपने जो सवाल पूछा था कि आईएमएफ और लोन लेना कोई बुरी चीज नहीं होती, हर एक शख्स लेता है, हर एक कंपनी लेती है, लोन आप लेके उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैं ये भी कहता हूँ कि आईएमएफ को पूरा हक है शरायत लगाने का, जिसको आपने कंडीशनल कोई बात मैं आप किसी को लोन दे रहा हूँ तो मैं उनसे आपको लोन दे रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप इसका सही इस्तेमाल करें, आप उसको ऐसे उगाना दें कंजम्पशन पे ना लगा दें, अगर आप उसका प्रोडक्टिव इस्तेमाल करते हैं और उसके बाद पैसे वापस करते हैं कि ज़्यादा दे। तो मेरा ख्याल है कि आई एम एफ पूरा हक है कि वो अपनी बताए और बाद दे रहा है पैसा ले रहा है करता ले या शर्त ऐसे हैं शरायत ऐसी हैं सख्त हैं तो वो ऐसा कहते हैं कि ये कहते हैं कर्जा नहीं लेते। इसमें एक बहुत बड़ी दिलचस्प मिसाल है, वो ये है कि 1995 में जब ईस्ट एशियन क्राइसिस हुआ था तो उस वक्त ये न्यूली इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज या एशियन टाइगर्स जिन्हें कहा जाता था साउथ कोरिया, ताइवान, सिंगापुर, मलेशिया और एक हद तक फिलीपींस, ये चार ममालिक थे, पांच ममालिक थे। यहाँ पे आपको याद होगा कि हाउसिंग क्राइसिस हो गया था, लोन्स इनके बहुत बढ़ गए थे और इनको इनको कर्ज लेने पड़ गए थे। तो साउथ कोरिया ने भी तकरीबन 70 अरब डॉलर 70 बिलियन डॉलर, हम तो 3 बिलियन डॉलर लेते हैं हम खुश हो जाते हैं, 3 बिलियन ये हमारी हैसियत हो गई है, यानी पाकिस्तान की ये हैसियत हो गई है कि हमें 3.6 बिलियन डॉलर मिलते हैं और हम 4 साल 5 साल तक वो हुकूमत राज करती है और वो खुश होती है कि आईएमएफ ने हमें मुसीबत से निकाल दिया। ये हमारी हैसियत है कि हम इतने बिके हुए, इतने कमजोर, इतने निचले दर्जे तक पहुंच गए हैं कि हमारी कोई हैसियत नहीं। अच्छा अब जैसे मैंने कहा कि 1995 में जब ईस्ट एशियन क्राइसिस हुई थी तो साउथ कोरिया को 70 अरब डॉलर मिले, 70 बिलियन डॉलर्स, फिलिपीन को मिले, ताइवान को मिले, इन सारे मुल्कों को मिले। मैंने कहा कि ठीक है हम कर्जे ले लेते हैं, हमें जरूरत है, हमारी इकोनॉमिक क्राइसिस है। तो महातिर मोहम्मद जो थे वो मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर थे उस वक्त, तो आईएमएफ ने उनसे भी कहा कि देखें महातिर साहब आपकी मईशत तबाह हो गई है, आप भी हमसे पैसे ले लें, 60-70 अरब डॉलर दे देते हैं, आप ले लें। तो उन्होंने कहा नहीं शुक्रिया, हमें आपके आपकी मदद की जरूरत नहीं है क्योंकि आपकी शरायत ऐसी है कि हम बिल्कुल तबाह हो जाएंगे। मजे की बात यह है कि 1 साल के अंदर या 1.5 साल के अंदर साउथ कोरिया ने पूरे पैसे वापस कर दिए, फिलीपींस ने भी कुछ अर्से वापस कर दिए, यानी वक्त से पहले जो शरायत थी वो पूरी कर दी, जैसा भी है मईशत बहाल होगी। मलेशिया ने बगैर आईएमएफ के 2 सालों के बाद, 2 साल उनके मुश्किल से गुजरे लेकिन उसके बाद वो पटरी पे आ गए और उनका कि अब हम ठीक है। तो ऐसा बहुत मुमकिन है और जैसे मैंने आपको बताया चाहे वो चीन हो, हिंदुस्तान हो, बांग्लादेश हो, मलेशिया को छोड़ दें ये तो अब मिडिल इनकम कंट्रीज में आ गए, ये ममालिक भी आईएमएफ के बगैर ये आगे बढ़े। जो मुल्क आईएमएफ के चुंगल में फंस गए हैं और वो आगे तरक्की नहीं करते, उसमें पाकिस्तान बेहतरीन मिसाल है। अच्छा तीसरा पॉइंट मैं कहता हूँ, उसके बाद मैं फिर रुक जाऊंगा, फिर मेरे जो कॉलीग्स हैं वो बात शुरू कर सकते हैं और आगे हम लेके जा सकते हैं। आपने बिल्कुल सही बात की कि ये सारा जो है ये हुक्मरान और हमारे जो अमरा हैं, अशराफिया है, इलीट्स, ये सारा उनका खेल है। मुल्क वो चलाते हैं, बर्बाद वो करते हैं, टैक्स वो लगाते हैं, अयाशी वो करते हैं, पैसे वो बाहर लेके जाते हैं, आईएमएफ से वो बात करते हैं, आम इंसान जो है जो पाकिस्तान का शहरी है वो नहीं करते। चंद महदूद हलके जो हैं, चंद महदूद इदारे जो हैं, उनका ताल्लुक आईएमएफ से होता है और उसकी बुनियादी वजह वही है जिसका जिसकी तरफ आपने निशानदेही की थी कि वो ममालिक आईएमएफ के पास जाते हैं जिनके पास अपने वसाइल नहीं होते। When you do not have funds, you go to the IMF. Why do you not have funds? सीधी सीधी बात है। $3 बिलियन, $3 बिलियन तो जो है ना बिल्कुल आप समझे चिल्लड़ है,
यानी इट इज स्मॉल चेंज, इट हैज नो वैल्यू. अगर 60 बिलियन डॉलर के लिए जाते मैं कहता चलो ठीक है यार, दो तीन साल, चार साल, पांच साल, ठीक है मान लेते हैं. 3 बिलियन डॉलर के लिए हम जाते हैं, 6 बिलियन डॉलर के लिए हम जाते हैं, ये हमारी हैसियत है. अच्छा, ये 3 बिलियन डॉलर, 4 बिलियन डॉलर अगर हम खुद अपने वसाइल से पूरे कर सकते हैं, जो ज्यादा मुश्किल नहीं है. 3 बिलियन डॉलर पूरे करना, 450 बिलियन रुपीज इज नथिंग, दैट इज वेरी, दैट कैन बी डन वेरी वेरी इजिली. जब ये शौकत अजीज साहब आए थे 2002, जब इनकी नई हुकूमत आई थी, जब मुशर्रफ की हुकूमत थी, तो इन्होंने 5 अरब डॉलर, 5 अरब रुपए, 5 बिलियन रुपीज की हमारा वेल्थ टैक्स और उसमें तब्दीली की थी, जिसकी वजह से हमारे टैक्स रिटर्न्स कम हो गए थे, हमारे टैक्स रेवेन्यू कम हो गया था. हमारा 5 बिलियन रुपीज कम हुआ था और हमने IMF से 5 बिलियन रुपीज कर्जा लिया था. अब ये कहाँ की सोच है, कहाँ की अकल है? ये हमारी इलीट जो है, जो जैसे मैंने कहा फौजी इलीट, सिविलियन इलीट और नीम फौजी इलीट, ये सारा मसला, सारा खेल उसका होता है. ये अपने ऊपर टैक्स नहीं लगाती, अपने लोगों से टैक्स जमा नहीं करती, ऐसे इस्लाहात नहीं लेके आती कि टैक्स जमा हो, और जब टैक्स जमा नहीं होता, वसाइल की कमी होती है, तो ये IMF के पीछे भागते हैं कर्जा लेने. पाकिस्तान को IMF के पास बिल्कुल जाने की जरूरत नहीं है. ये जो पैसे हैं, अगर समझे 6 अरब डॉलर हैं, 6 अरब डॉलर का मतलब है 900 बिलियन रुपीज. ये 2 साल 3 साल में आराम से पूरे किए जा सकते हैं, बल्कि 1 साल में किए जा सकते हैं, अगर पाकिस्तान का टैक्स का निज़ाम, रेवेन्यू कलेक्शन का निज़ाम सही तरह से मुनसिफाना हो जाए, और यहाँ की जो अमीर हैं, जो आला तबका है, जो हुक्मरान तबका है, अगर उनसे ये पैसे जमा करने लग जाए, इनको IMF के पास कभी जाने की जरूरत नहीं हो. आखिरी पॉइंट ये कि पाकिस्तान में जितनी भी स्टडीज हुई हैं वो ये बताती हैं कि हमारा टैक्स जितना जमा होता है इस वक्त, जो टैक्स जमा हो रहा है समझें 4 ट्रिलियन रुपए है, सारा रेवेन्यू जमा होता है, उसका सिर्फ 1/5 यानी 20% टैक्स जमा होता है. तो हम अपने टैक्स का सिर्फ 20% जमा करें, अगर हम अपने रेवेन्यू टैक्स का पूरा हिस्सा जमा करें, चले पूरा भी नहीं करें, आधा भी करें, तो हमारा रेवेन्यू डबल हो जाए. अगर हमारा रेवेन्यू डबल हो जाए, हमें कभी IMF के पास जाने की जरूरत नहीं. तो ये हम बिला वजह IMF को कसूरवार ठहराते हैं सारी दुनिया के मसाइल के लिए, पाकिस्तान के मसाइल के लिए. इसको हल भी समझते हैं, इसको कसूरवार भी समझाते हैं. असल मसला, असल इसके जो कसूर है, वो पाकिस्तान की अशराफिया, पाकिस्तान की सिविल और मिलिट्री हुक्मरान और आला तबके का है. इसमें IMF या आम इंसान का कोई कसूर नहीं है, और आम आदमी पर जो बोझ पड़ता है वो इन हुक्मरानों की वजह से. थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अकबर जैदी. आपके गुफ्तगू के बारे में मैं इतना कह सकती हूँ कि ये बिल्कुल सच है, और आप हमेशा IMF के बारे में या किसी भी चीज़ के बारे में, किसी भी इशू के बारे में, चाहे वो डेवलपमेंट से रिलेटेड हो, इकोनॉमी से रिलेटेड हो, पॉलिटिकल इकोनॉमी से रिलेटेड हो, जो आपका एरिया है, आप हमेशा सच बोलते हैं. मसला ये है कि सच जो है वो हमेशा बड़ा तल्ख होता है, और तल्खी बर्दाश्त करना जो है वो हर एक ही के बस में नहीं होता. तो आपकी गुफ्तगू का जिस्ट तो मेरे ख्याल में एक शेर में मैं कह सकती हूँ, मीर तकी मीर का एक शेर है कि मीर क्या सादा है, बीमार हुए जिसके सबब, उसी अतार के लौंडे से दवा लेते हैं. आई एम सॉरी टू यूज़ दिस वर्ड लौंडे, बट मीर तकी मीर ने यही लफ्ज़ यूज़ किया. अच्छा, मेरे ख्याल है अगर आप हैं इंशाल्लाह हमारे साथ, तो बहुत से सवाल आपके लिए आएंगे और पूछे जाएंगे. आई होप यू आर गोइंग टू बी हियर टू आंसर देम. डॉक्टर रियाज शेख साहब, आपके पास चॉइस है, आप उर्दू में भी गुफ्तगू कर सकते हैं, अंग्रेजी में भी कर सकते हैं, सिंधी में भी कर सकते हैं, मुझे तो सिंधी पूरी समझ में आती है, तो आपके पास ये चॉइस तो बिल्कुल मौजूद है. बट लेट मी आस्क यू अ क्वेश्चन विच आई हैव प्रिपेयर्ड फॉर यू एक्चुअली, दैट व्हेन वी टॉक अबाउट IMF एंड इट्स रोल इन आवर इकोनॉमी, आई फील एज इफ वी टेक एक्सट्रीम पोजीशंस somehow. That is, either we are for it or we are against it. So it's very rare that we rationalize our argument, whether it's against or for.
But some of us always try to establish the indispensability of the IMF program. Most of us, probably. And others recommend to do away with it. जैसे अभी डॉक्टर अकबर जैदी ने भी ये कहा कि हम IMF के बगैर उसकी इमदाद के बगैर जिंदा रह सकते हैं और बहुत कुछ कर सकते हैं. सो आप इसके बारे में प्लीज अगर कुछ कहना चाहें, बल्कि मेरा ख्याल है आप काफी कुछ कहना चाहेंगे. ओवर टू यू. थैंक यू डॉक्टर सबीना. एक मुसीबत ये है कि आप सबसे पहले अकबर जैदी जैसे बड़े पब्लिक इंटेलेक्चुअल से बात करवा देती तो हम लोगों के पास कहने को कुछ रहता नहीं. ये बहुत बड़ा बात है. थैंक यू वेरी मच एनिया. शुक्रिया आपका. अच्छा ये जो डॉक्टर अकबर ने बात की, मैं इसी को थोड़ा, कितनी मिनट है मेरे पास बोलने के लिए? आप बोल सकते हैं, हमारे पास टाइम है काफी. तो डॉक्टर साहब की बात पे मैं आगे बढ़ाते हुए कहूंगा कि पहली बात तो ये कि हम IMF के पास जाते क्यों हैं. IMF आपको नहीं बुलाता ना, जब आप खुद जाते हैं अपनी रजामंदी से तो आपको पता होना चाहिए कि जी जो आपको कर्जा दे रहा है तो अल्टीमेटली एक साहूकार भी कर्जा दे तो वो 10 कंडीशंस लगाता है. तो इतना बड़ा एक इदारा है ग्लोबली तो आपको आप पर कंडीशन लगाता है. एक नंबर दो जो इशू है हमारा, मैं वो सोचता हूँ कि अगर सिर्फ हम IMF को ही ले लें तो IMF का जो ग्रामची ने एक बात की थी, एक हेजमनिक जो कॉन्सेप्ट है, तो हेजमनी का जो कॉन्सेप्ट अल्टीमेटली IMF बनाने वाले जो लोग थे वर्ल्ड वॉर के बाद और सब कुछ था, तो एक ग्लोबल इकोनॉमी को चलाना था, एक वर्ल्ड ऑर्डर को चलाना, तो अल्टीमेटली उसी को चलाएंगे. ये भी जहन में रहना चाहिए कि ये कोई खैरात नहीं है, आपको मिल जाएगी आपकी मर्जी से, ये आपको कर्जा मिलेगा उनकी मर्जी से जो कि देना चाहते हैं अपने ऑब्जेक्टिव्स के लिए और आप लेना चाहते हैं अपनी मर्जी के लिए. दूसरा जो डॉक्टर अकबर जैदी ने बात की कि जी बहुत से मुल्क हैं गए IMF के पास, एक बार दो बार तीन बार गए और अल्टीमेटली अपनी इकॉनमी ठीक की और उसको ज़रूरत नहीं पड़ी, कोरिया हो चाहे इंडिया हो चाहे दूसरे ममालिक हों. हम उन बदकिस्मत मुल्कों में से हैं कि हर बार इकरार भी करते हैं फिर इनकार भी करते हैं और फिर जब इकरार करते हैं तो इतने बुरे तरीके से इकरार करते हैं कि सिर्फ IMF के पास नहीं जाते बल्कि उन छोटे ममालिक से भी कर्जा लेने के लिए तैयार हो जाते हैं जो कि 70 की दहाई में कहीं नहीं थे. मेरा मतलब मिडल ईस्ट के वो ममालिक हैं जो हमसे शायद बहुत पीछे थे और हम बड़े फ़ख्र से न्यूक्लियर पावर तो हैं लेकिन उनसे कर्जा मांगते हुए भी शर्म नहीं आती हमें. हम कहते हैं कि जी चलें कशकोल में इतना डाल दें कि हम गुजारा कर सकें. इसको दो तरीके से भी देखने की मैं सोचता हूँ कि ज़रूरत है कि एक तो वो हम कहते हैं ना कि लॉन्ग टर्म ट्रांसफॉर्मेशन जो आपने भी पढ़ के भी सुनाया कि जी उनका जो प्रेस रिलीज है और वो बात वही कर रहे हैं कि जी आपको टैक्स रिफॉर्म करना है, आपको मेजर स्ट्रक्चरल चेंजेस लानी है. ये बातें तो हम अब मेरे भी बाल सफ़ेद हो गए सुनते सुनते, हमारे कान यहाँ तक पक गए हैं और आइंदा भी हम यही सुनते रहेंगे, हमारे बच्चे भी. तो एक तो वो हो गया लॉन्ग टर्म ट्रांसफॉर्मेशन जिसका कोई, और दूसरा वर्सेस ये है कि आप इमीडिएटली जो एडहॉक रिलीफ लेते हैं या इमीडिएटली वो जिसको हम कहते हैं ना कि जी आपने अपने लिक्विडिटी को मैनेज करना है, अपने फॉरेन रिजर्व को मैनेज करना है और उसके बाद खुले हाथों से खर्च करना है. तो पाकिस्तान सेकंड कैटेगरी में आता है कि जी हमने कोई लॉन्ग टर्म ट्रांसफॉर्मेशन करनी नहीं है, हमने छोटे पर्पज़ के लिए लेना है, अपनी लिक्विडिटी को फिलहाल एडजस्ट करना है, हमने अपनी जो है फॉरेन रिजर्व को करना और खुल खुला के खर्च करना है. एक दूसरा जो चाहे वो आपका एक्सचेंज रेट हो और सबको बचाने के लिए. तीसरा जो पॉइंट है जिसको मैं सोचता हूँ कि IMF के पास जाने की आपको ज़रूरत क्या है, वो जो डॉक्टर अकबर जैदी ने कहा कि इतनी गुंजाइश है आपकी इकॉनमी के अंदर, तो मैं तो सोचता हूँ कि आप अगर गरीब हैं, चले जी 50 की दहाई में समझ में आता था नया मुल्क बना था आपके पास वसाइल नहीं थे और सब कुछ था, लेकिन अभी तो आप 70 साल गुजर गए हैं, 70 साल गुजरने के बाद ये मसाइल हैं क्यों? मैं तो सोचता हूँ कि बड़े सिंपल से मसाइल हैं कि आपने अपने अपने पूरे रीजन में अपनी इतनी बड़ी बड़ी दीवारें खींच दी हैं कि आप अपने पड़ोस में कहीं देखना नहीं चाहते, पड़ोस में ट्रेड नहीं करना चाहते, पड़ोस में ताल्लुकात रखना नहीं चाहते. जब ये सब कुछ करेंगे तो अल्टीमेटली आप इकोनॉमिकली हैंड टू माउथ होंगे और जब इकोनॉमिकली हैंड टू माउथ हैं तो अल्टीमेटली आपने वहाँ जाके यूज़ करना है अपनी. एक और जो प्रॉब्लम है हमारे पास वो मुझे लगता है कि जो हमने पूरी फाइनेंस को, अब तो सुनने में आ रहा है कि जी हम जियो इकोनॉमिक्स की बात करेंगे, लेकिन मैं समझता हूँ ये जियो इकोनॉमिक्स की बात तो बिल्कुल मीनिंगलेस हो जाती है जब तक कि आपको सो कॉल्ड जो जियो स्ट्रेटेजिक और पॉलिसीज और इन डेप्थ जो है वो आपकी जो स्ट्रेटेजिक पॉलिसीज हैं जब तक उनको आप रीथिंक नहीं करते. तो जब तक आपकी वो पॉलिसीज हैं तो आप जितना भी कर्ज ले लें वो तो एक एडहॉक इन टर्म रिलीफ है, आपको मिलता है, आप एक दो साल के लिए ठीक होते हैं और फिर उसके बाद फिर आप जो है दोबारा वापस चले जाते हैं.
तो सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान अपनी जो फॉरेन पॉलिसी विद रेस्पेक्ट टू द नेबर्स ऑन ईस्टर्न पार्ट और ऑन अदर पार्ट, क्या वो रिविजिट करेगा? क्योंकि आपकी जो एक्सपोर्ट हैं अभी भी वही, आपको पता है, आप ज़्यादा इकोनॉमिस्ट हैं, ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि वही कन्वेंशनल एक्सपोर्ट्स है, टेक्सटाइल है, लेदर है, और उसके बाद ये राइस है। अब मैं तो जैकबाबाद का आदमी, अब इस बार तो आप देखिएगा कि अभी तक तो पानी नहीं पहुंचा लोगों ने, फसल चावल की तैयार नहीं की, तो क्या सूरत हाल होगी जब एग्रीकल्चर के इतने हाई फिगर्स हैं, आपने देखा है कि वो 6.8 है, तो उसका आउटकम क्या आएगा? तो सवाल ये कि आपने अपनी एक्सपोर्ट के अंदर इनोवेशन क्या किया, क्या आपकी एक्सपोर्ट इस काबिल है? आपको जिन कंट्रीज ने आपको जो मोस्ट फेवरेट नेशंस का स्टेटस दिया, आप वहाँ एक्सपोर्ट क्या कर सके? आपके पास तो कुछ है ही नहीं एक्सपोर्ट करने के लिए। सवाल ये कि जब ये सारी इनोवेटिव टैक्टिक्स यूज नहीं होंगी और आप IMF पर डिपेंड करेंगे, तो फिर अल्टीमेटली IMF आपसे बहुत कुछ डिमांड करेगा, और बहुत कुछ डिमांड करने के नतीजे में ओवरऑल इकॉनमी जिस तरह से कंसंट्रेट हुई, आपके पता है इस वक्त हम जिस हालत में हैं, आपका इंटरेस्ट रेट उठा के वो 13.5% पर लेके चले गए, पूरी जो है आपकी इंडस्ट्री रुक गई, पूरा आपका सिस्टम रुक गया, और आपने देखा कि फिर अगेन आपको लाना पड़ा। अच्छा, उसके लिए आपने क्या किया, सो कॉल्ड एक हॉट मनी लेकर आए, उस हॉट मनी का आपको क्या फ़ायदा हुआ, और वो जिस तरह से यहाँ से दोबारा वापस हुई है वो भी एक ढकी छुपी बात नहीं है। इस वक्त आप क्या सिलसिला कर रहे हैं? इस वक्त अगेन आप जो है वो रोशन डिजिटल अकाउंट्स और बाकी डिजिटल अकाउंट से एक जो चीज़ों को समेटने की कोशिश कर रहे हैं, ये भी इन टर्म रिलीफ है कि आप जो इतना कर्जा इकट्ठा कर रहे हैं कि अल्टीमेटली कुछ सालों के बाद ये पे करना जो है वो कितना बड़ा इशू होगा। थर्ड पॉइंट जो है वो रेमिटेंसेस, आपने कहा कि जी रेमिटेंसेस आ रहे हैं, तो भाई जब वर्ल्ड इकॉनमी रिकवर होगी पेंडेमिक से, तो फिर आपका ये रेमिटेंसेस का सपोर्ट आपके पास क्या होगा? तो ये इन टर्म रिलीफ तो आप ले रहे हैं IMF से, लेकिन उसके इस ड्यूरेशन में वो जो डॉक्टर अकबर जैदी कह रहे थे कि भाई आपको कोई दवाई तो देता है, लेकिन दवाई से रिकवर होके आगे का भी तो आपने सोचना है ना, तो वो सोचने का अमल तो इस मुल्क के अंदर नहीं है। और हम एक फिर सोच रहे हैं कि इस वक्त अगर आपने देखा हो कि जो बजट में बात हो रही थी कि जी ओरिजिनली तो IMF की कंडीशन तो बड़ी हार्श किस्म की थी, लेकिन अभी लगता है कि ये IMF शायद वो सॉफ्ट हो जाएगा, और सॉफ्ट होने की वजह ये है कि हमारे जो वेस्टर्न बॉर्डर के ऊपर जब अफगानिस्तान से फोर्सेस का विड्रॉल है, तो शायद वो हमें कुछ कुशन दे दें कि जी चलें ठीक है, IMF को कहा जाएगा कि हाथ होला रखें। अभी हाथ होला कितने अरसे तक रहेगा, इस हाथ होला सख्त होने के बाद फिर आपके पास क्या सिचुएशन होगी, ये बहुत बड़ी सिचुएशन है। और इसके जो IMF की जो पॉलिसीज के जो इम्प्लीकेशन है वो तो आपको मुझको सबको पता है कि जिस किस्म की न्यू लिबरल इकॉनमी आई है, जिस किस्म की न्यू लिबरल इकॉनमी ने जिस किस्म की प्राइवेटाइजेशन को जो है प्रमोट किया इस मुल्क के अंदर, हमें सबको पता है। स्टील मिल के अंदर दिसंबर के महीने में आप सोच सकते हैं कि ये एक्सट्रीम आ जाए कि 15 तारीख को लोगों को नोटिस दिए गए कि जी 10 दिन के अंदर आप अपनी कंसेंट दें जिन्होंने वो रिटायर होना है और अर्ली रिटायरमेंट लेनी है, और 30 तारीख को सबको फारिग कर दिया गया कि विदाउट गिविंग वन मंथ नोटिस, जो कि एक शब्द सेक्टर्स में समझते हैं ये जिन्होंने 30-40 साल की सर्विस की थी, कि इतना हार्श किस्म का जो इम्पेक्ट आया है सोसाइटी के अंदर, जिनको ना पेंशन है, ना जिनको मेडिकल कवरेज है, ना जिनको सोशल सिक्योरिटी है, तो हाउ थिंग विल गो। दूसरा जो मेरा पॉइंट आपके साथ होगा वो ये होगा कि आप देखें कि IMF के प्रोग्राम के बाद जिस किस्म की सोशल सिक्योरिटीज विड्रॉ होगी, जिस तरह के पेंशन पर अब बात हुई कि जी पेंशन पर टैक्स लगेगा और पेंशन के कुछ न्यू टर्म्स एंड कंडीशंस आएंगी, तो ये सोसाइटी जो कि ऑलरेडी जिस क्राइसिस से गुजर रही है, तो उसके आपके ऊपर क्या इम्पेक्ट आएंगे, ये हमें देखने की ज़रूरत पड़ेगी। इसी तरह आप देखें कि एक नया मॉडल जो पंजाब में और KP में तो इंट्रोड्यूस हो चुका है कि हेल्थ सेक्टर के अंदर जो प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप के बाद जो सिस्टम्स आए हैं वो अल्टीमेटली क्या जाके इन सिस्टम को करेंगे। तो मेरे ख्याल में डिबेट तो बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा बात करने की ज़रूरत है, लेकिन मैं उसको यहाँ रोकता हूँ ताकि फिर हम बात कर सकें। लेकिन मेरा कहने का मकसद ये है कि हम IMF को क्यों ब्लेम करें? IMF को तो ब्लेम करना यूजलेस है ना, क्योंकि जब दुनिया के 190 मुल्कों में से चंद मुल्क हैं जो कि इतनी बुरी कंडीशन में हैं जिसमें हम हैं, जबकि हम न्यूक्लियर पावर भी हों, हम जो है हम कहते हैं 26 बड़ी इकॉनमी भी हैं और सब कुछ हैं, और फिर ये मैनेज ना कर सकें, तो फिर ये तो कुछ तो एंडोस्कोपी खुद करनी पड़ेगी ना, कि अंदर से हमें कुछ देखना पड़ेगा कि हमने किया क्या, गलत क्या है, और आगे जाने का रास्ता हमारे पास क्या है। बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच. आपकी बातें भी जो है बिल्कुल सच हैं और देयर इज अ लॉट ऑफ सब्सटेंस इन इट टू थिंक अबाउट एज वेल एज टू हैव अ डिबेट ऑन इट. आप ये बातें जब कर रहे हैं, एक दो चीज़ें मेरे भी जहन में ये आईं कि IMF का मसला ये है कि मेरा ये ख्याल है कि एक मिस डायग्नोसिस ऑफ आर प्रॉब्लम्स है. देखिए, ये करंट अकाउंट डेफिसिट जो हमारा है, ये तो हिस्टोरिकली बार बार रिपीटेडली ये क्राइसिस यहाँ पे क्रिएट हो जाता है हमारा. लेकिन IMF जो है वो फिर जाके फिस्कल डेफिसिट के ऊपर उनकी पॉलिसीज आ जाती हैं और फिर हम लोग जो है वी अलाउ देम टू गिव सजेशंस एंड रेमेडीज टू फिस्कल डेफिसिट. मसला तो सारा ये नहीं है कि जो क्राइसिस है वो बेसिकली इस वजह से है कि एक्सपोर्ट बेस जो है हमारा दैट इज़ टू स्मॉल टू पे फॉर द सर्ज इन इम्पोर्ट्स दैट अकंपनीज अ ग्रोथ स्पर्ट बेसिकली. एंड टू ब्रेक आउट ऑफ दिस विशियस साइकिल पाकिस्तान्स एक्सपोर्ट सेक्टर हैज़ टू ग्रो. इट इज़ एज सिंपल एज दैट. लेकिन मसला ये है कि फिर IMF जो है वो कई किस्म की और पॉलिसीज उसके साथ वो अटैच कर देते हैं. अब चाहे वो इकॉनमी के लिए बेहतर है, उसके नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेज हैं या नहीं हैं, हम खुद भी इसके ऊपर ना सोचने की कोशिश करते हैं ना हम. अब जैसे अभी फाइनेंस मिनिस्टर ने ये कहा कि वो निगोशिएट करेंगे जो टैक्स हमारे ऊपर इस IMF के इस रिकमेंडेशंस पे, वो सोच रहे थे कि वो लगाएं, फिर उन्होंने रोक दिया. लेकिन मुझे ऐसा लगता नहीं है कि ये टैक्सेशन जो है वो नहीं लगा पाएंगे, क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी बजट के अंदर ये रख दिया है कि आपको अपने मेडिकल ट्रीटमेंट में जो मेडिकल बिल्स हैं उसमें आपको टैक्स देना पड़ेगा, प्रोविडेंट फंड में, पेंशन फंड में आपको जो है टैक्स देना पड़ेगा. तो एक तरफ आप अगर कह रहे हैं बजट स्पीच में कि आप टैक्स नहीं लगाएंगे, और नहीं लगाया, बताया नहीं, लेकिन फिर ये छुप के जो ये मेजर्स लिए गए हैं इसका क्या मकसद है, जो बजट डॉक्यूमेंट में मौजूद भी है. एंड इट्स रियली वेरी डिबेटेबल. डॉक्टर अफजल, डॉक्टर अकदस अफजल साहब जो हैं उनका मेरा ख्याल है कि ही इज़ अ डेवलपमेंट इकोनॉमिस्ट एज वेल, और उनका ये काफ़ी IMF के प्रोग्राम्स और उसका इम्पैक्ट और कॉन्सिक्वेंसेस ऑन द इकॉनमी, इसके बारे में काफ़ी ही हैज़ बीन थिंकिंग अ लॉट, ही हैज़ बीन राइटिंग अ लॉट अबाउट दिस. और वो जो भी हमें बताएंगे, उनका जो भी डिस्कोर्स होगा वो इंशाल्लाह हमारे लिए बड़ा फ़ायदेमंद होगा. Over to you, Dr. Saab. Lot more issues to be discussed by you. मैं आज जो है रिमार्क्स उर्दू में दूंगा, क्योंकि मैंने अक्सर ये देखा है कि जब हम उर्दू में बात करते हैं तो बहुत से लोग हमारी बात समझ लेते हैं. देखिए, मैं अपने रिमार्क्स के बारे में सोच रहा था और मैंने अपने रिमार्क्स को तीन बड़े क्वेश्चंस में डिवाइड कर दिया. पहला क्वेश्चन तो जिसको मैं बात करूंगा बहुत जल्द, और ये बहुत जल्द जल्द मैं बात करूंगा बहुत तेज़ी में, तो अगर आपको कोई ख़ास कॉन्सेप्ट समझ ना आए तो आप मेरे से बाद में भी पूछ सकते हैं. पहला क्वेश्चन है जिसको मैं एड्रेस करना चाहता हूँ, वो ये है कि वाई वी हैव टू गो टू IMF, हम IMF के पास क्यों जाते हैं. ये मेरा ख्याल है कि 22वां या 23वां प्रोग्राम है, करेक्ट मी इफ़ आई एम रॉन्ग, जिसमें हमें IMF के पास जाना पड़ा है फॉर इसको क्या कहते हैं, इसका बेल आउट भी कह सकते हैं, इट्स अ बेल आउट प्रोग्राम, जिसमें हम बार बार IMF के पास जाते हैं. करंट प्रोग्राम कितना बड़ा है, $6 बिलियन मांग रहे हैं हम ओवर अ पीरियड ऑफ 39 मंथ्स, साढ़े तीन साल, सवा तीन साल के ऊपर 6 बिलियन हमें चाहिए. इस फिगर को आपने जहन में रखना है. तो पहला क्वेश्चन मैं ये एड्रेस करूँगा कि हम IMF के पास बार बार क्यों जाते हैं. दूसरा क्वेश्चन जो मैं एड्रेस करना चाहता हूँ वो ये है कि IMF हमें जो बातें कहता है वो क्यों कहता है, IMF हमें क्या बातें कहता है. उसको बेसिकली कहते हैं उनकी कंडीशनैलिटी. अगर आप जो इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट, उनको पता होगा कंडीशनैलिटी में चार पांच मोटी मोटी चीज़ें होती हैं. नंबर 1 प्राइवेटाइजेशन, नंबर 2 लिबरलाइजेशन, और नंबर 3 डीपोलिटिसाइजेशन ऑफ इकोनॉमिक पॉलिसी में. तो वो दूसरा क्वेश्चन है कि IMF हमें वो बातें क्यों कहता है जो हमें कहते हैं, और कौन सी तीन चीज़ें मैंने आपको बताई. मैंने आपको अगेन बताएं प्राइवेटाइजेशन, लिबरलाइजेशन एंड डीपोलिटिसाइजेशन ऑफ इकोनॉमिक पॉलिसी मेकिंग. और पिछले दिनों में आपने एक बिल का मसौदा देखा, उस पर बहुत बात हुई, जो बात थी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को ऑटोनमस बनाने की, तो उसको भी हम टच करेंगे जब हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे. और फाइनली मैं बात करूँगा कि अब वे फॉरवर्ड क्या है, हमारे
पॉलिसी मेकर्स को क्या करना चाहिए, आप लोगों को जो इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट हैं उनको इस मामले को कैसे देखना चाहिए। तो तीन बड़े सवालात जिस पे मैं बात करूंगा। नंबर वन, हम आईएमएफ के पास क्यों जाते हैं? देखें, बेसिकली हम आईएमएफ के पास इसलिए जाते हैं कि हमारी एक्सपोर्ट्स जो हमें अर्निंग्स देती हैं वो इतनी नहीं होती कि हम अपनी इम्पोर्ट्स को कवर कर सकें। सो बेसिकली इसको कहते हैं कि हमारा एक बैलेंस ऑफ पेमेंट्स का इशू आ जाता है एवरी फ्यू ईयर्स। अब सवाल ये है कि हमारी एक्सपोर्ट्स इस किस्म की क्यों हैं जिनकी दुनिया में मांग नहीं है? तो इस कॉन्सेप्ट को इकोनॉमिक्स में आप जैसे जानते होंगे, उसको कहते हैं कि वी हैव, हमारी जो टर्म्स ऑफ ट्रेड हैं वो बहुत वीक हैं, और उसका फंडामेंटल ताल्लुक उन चीज़ों से है जो हम इस इकोनॉमी में बनाते हैं। तकरीबन 24-25% तो स्ट्रेट हम कमोडिटीज़ एक्सपोर्ट करते हैं दुनिया में। कमोडिटीज़ का मतलब है कि जिसको आप ज़रई अजनास समझ लें, तो ज़रई अजनास की इतनी वैल्यू नहीं है दुनिया के अंदर। तो जो हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं ना बेसिकली दुनिया को, उसकी इतनी वैल्यू नहीं है। और ये बहुत से लोग ये समझते हैं, मैंने टीवी प्रोग्राम देखता हूँ, मैं पॉलिसी मेकर्स की बात सुनता हूँ, और वो ये समझते हैं कि समहाउ मेरी तरह का कोई आदमी जिसने टाई लगाई हो और जैकेट पहनी हुई हो और वो अंग्रेज़ी में बात करे और उसको आप इस्लामाबाद में बिठा दें तो समहाउ आपकी एक्सपोर्ट्स बढ़ना शुरू कर देंगी। ये इतना सिंपल प्रॉब्लम नहीं है। यू सी, इट्स अ वेरी वेरी डीप सीटेड सोशल इशू कि आपकी एक्सपोर्ट्स बढ़ती क्यों नहीं, क्योंकि एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने के लिए उसमें कुछ इनपुट्स की ज़रूरत है। और सबसे बड़ी इनपुट मेरे ख्याल में, नाउ दिस इज़ माई ओपिनियन, मेरे ख्याल में उसमें है चीज़ों की, एक योर सिस्टम ऑफ एजुकेशन एंड नंबर टू टेक्नोलॉजी। अगर आप हमारे आसपास के नेशंस के सिस्टम ऑफ एजुकेशन को देखें और आप अगर वहाँ देखें कि वहाँ पे मीडियन ईयर्स ऑफ स्कूलिंग एक वर्कर के कितने, यानी कि एक एवरेज वर्कर जो इंडस्ट्री में बैठा है वो कितने जमातें पढ़ा हुआ है, तो पाकिस्तान के लिए नंबर है तकरीबन 5.4 समथिंग लाइक दैट, यानी कि ऑन एवरेज, बल्कि एवरेज भी नहीं, ये मीडियन नंबर है। आप स्टेटिस्टिक्स जानते हैं तो आपको पता होगा कि 50% ऑफ पीपल आर एजुकेटेड लेस देन 5 years एंड 50% आर मोर देन 5 years। इंडिया में अगर आप यही नंबर देखें वो नंबर है कोई 9 years, साउथ कोरिया में 12 years। तो कहने का मकसद ये है कि आपकी लेबर फोर्स जब तक पढ़ी लिखी नहीं होगी वो उस तरह से आपकी चीज़ों में वैल्यू ऐड नहीं कर सकती जिसकी दुनिया में आपको एक हायर वैल्यू बने। तो ये बात कहना तो बहुत आसान है कि हमें वैल्यू एडेड चीज़ें बनानी चाहिए, बट ये बात नहीं की जाती कि वैल्यू एडेड चीज़ें बनाने के पीछे दूसरी पॉलिसीज कार फरमा होती हैं, जिसमें नंबर वन इज़ योर सिस्टम ऑफ एजुकेशन। और सिस्टम ऑफ एजुकेशन का ख़राब होना इज़ अ पॉलिसी चॉइस। हम एक न्यूक्लियर ताकत हैं, हम बहुत सा पैसा अपने डिफेंस पे स्पेंड करते हैं, यहाँ पे और बहुत से ऐसे लॉज हैं जिसके ऊपर सोसाइटी ज़ीरो टॉलरेंस दिखाती है आपको। मैं उनमें जाना नहीं चाहता, बट कुछ चीज़ों के ऊपर हमारे यहाँ ज़ीरो टॉलरेंस है, लेकिन समहाउ ये एक सोशल चॉइस है जो ओवरऑल हमारा माशरा इस किस्म की एजुकेशन को बर्दाश्त करता है। क्योंकि और अगर किसी मुल्क में इस किस्म की फीलिंग्स होती सिस्टम ऑफ एजुकेशन में तो लोग शायद बर्दाश्त ना करते। तो एक तो ये इशू हो गया कि हम जो बना रहे हैं एक्सपोर्ट्स उनकी, उनके अंदर उस किस्म की वैल्यू नहीं है कि वो दुनिया में उनकी मांग हो, दुनिया में उनकी डिमांड हो। और वो इसलिए ऐसा नहीं है क्योंकि हमारे यहाँ लेबर फोर्स के अंदर उस किस्म का ह्यूमन कैपिटल नहीं है कि वो उस किस्म की वैल्यू एडेड चीज़ें बना सकें जिनकी दुनिया में मांग हो। और अगेन उसका ताल्लुक आपकी सोशल प्रायोरिटीज़ और प्रेफरेंसेस के साथ है। ये तो ये मैं बात करना चाहता था कि इसलिए हम बार बार, हमें आईएमएफ के पास जाना पड़ता है और पड़ता रहेगा फॉर द फॉरसीएबल फ्यूचर, जब तक आपकी इकोनॉमी में इतनी जान नहीं आती कि वो ऐसी चीज़ें बना सके जिसकी दुनिया में डिमांड हो, राइट? तो ये कुछ आपके सोचना है आपको इसके बारे में, एज नंबर वन। नंबर टू, मेरा दूसरा सवाल जिसके ऊपर मैं बात करना चाहता था वो ये था कि आईएमएफ जो बातें कहता है हम जैसे ममालिक को, वो ये बातें क्यों कहते हैं और इसके पीछे क्या साइंस तो नहीं कहना चाहिए, इसके पीछे क्या अवामिल हैं? देखें, आप
में से बहुत से लोग इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट हैं, इकोनॉमिक्स और डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स बल्कि सोशल पॉलिसी में सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मेरे नज़दीक है मार्केट वर्सेस स्टेट। अब मैं इसको थोड़ा सा अनपैक करता हूँ लोगों के लिए जिनको इसका मतलब नहीं मालूम। लेकिन दो किस्म के तरीक़ाकार हैं जिसके थ्रू आप एक सोसाइटी को, एक माशरे को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। एक तरफ एक आइडिया है जिसको आप मार्केट्स अप्रोच कह सकते हैं, इसको लेज़े फेयर अप्रोच भी कहते हैं, जिसके अंदर लोग रहते हैं जैसे मिल्टन फ्रीडमैन, हायक, और कुछ लोग एडम स्मिथ से भी कनेक्ट करते हैं द इनविजिबल हैंड अप्रोच, जो ये आर्ग्यू करती है कि अगर आप मार्केट्स को फ्री रहने दें या उनको रेगुलेशन से प्रोटेक्ट करें तो मार्केट्स के अंदर कुछ ऐसा जादू है कि दे विल प्रोड्यूस द मोस्ट एफिशिएंट आउटकम्स। यानी कि आपका जो इकोनॉमिक पाए है, जिसको मैं पाकिस्तान में बात करता हूँ तो मैं कहता हूँ कि इकोनॉमिक जो नान है वो नान और बड़ा होता चला जाएगा। हमें तो नहीं मालूम ना कि पाए क्या चीज़ होती है, हमारे लिए तो नान होता है ना राउंड, तो बड़ा होता चला जाएगा अगर आप मार्केट्स को एक फ्री रेन दें। इसकी अपोजिंग साइड के ऊपर एक आर्ग्यूमेंट है जिसको आप समझ लें कि स्टेट अप्रोच कह लें, जो ये समझती है कि साहब एफिशिएंसी के मुकाबले में एक और लफ्ज़ होता है अंग्रेजी में, कहते हैं एक्विटी। एक्विटी का मतलब है कि कोई सोसाइटी, कोई माशरे में कितना इंसाफ है, कितना मसावी है। तो वो ये समझते हैं कि सिर्फ मार्केट्स को खुला हाथ नहीं देना चाहिए, स्टेट का रोल होना चाहिए इन इकोनॉमिक डिसीजन मेकिंग। फॉर एग्जांपल उसमें सबसे बड़ी स्ट्रेटजी ये होती है, वो बताते हैं कि टैक्सेशन का रेट कितना होगा। या आपने देखा होगा कि इनकम टैक्स जब लोगों पे लगाया जाता है तो उसमें एक प्रोग्रेसिव आइडिया शामिल है। प्रोग्रेसिव इनकम टैक्स का मतलब ये होता है कि जो जितने ज़्यादा पैसे बनाता है वो उतना ज़्यादा उसका जो रेट है टैक्सेशन का, आपने देखा, वो ऊपर जाता रहता है। इसी तरह बिजली के बिलों में भी प्रोग्रेसिव टैक्सेशन होती है, यानी कि पहले 500 यूनिट पे बहुत कम टैक्स होगा, उसके बाद जैसे जैसे आपकी यूजेज बढ़ती जाएगी उस पर टैक्स पड़ता चला जाएगा। ये तमाम बातें इसलिए की जाती हैं ताकि सोसाइटी के अंदर किसी किस्म की इक्वालिटी को प्रिजर्व किया जा सके। क्योंकि जो भी माशरे जिनमें भी, अच्छा मैं अभी गुर्बत की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ इनइक्वालिटी की। इनइक्वालिटी वेस्टर्न नेशंस में भी बहुत ज़्यादा है। आप में से जो लोग अमरीका गए हैं या जाएंगे, आपको ये जान के बड़ी यू विल बी हॉरिफाइड, एक लफ्ज़ होता है अंग्रेजी में ये देख के, कि जब आप अमेरिका की बड़ी सिटीज़ में जाते हैं तो आप देखते हैं कि उनकी जो इनर सिटीज़ हैं, जो उनका कोर है सिटी सेंटर, वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका हुआ होता है। वहाँ पे बेसिकली अफ्रीकन अमेरिकन लोग रहते हैं जो कि गुर्बत में पिसे हुए होते हैं, एक अंडर क्लास है, एक परमानेंट अंडर क्लास। वहाँ पे इनक्वालिटी वहाँ पे एग्जिस्ट करती है। तो ये सारी जो प्रोग्रेसिव टैक्सेशन के जो मामलात होते हैं, वो इसलिए होते हैं ताकि किसी भी सोसाइटी में इनक्वालिटी इतनी ना बढ़ जाए कि चीज़ें बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएं। क्योंकि इसके पीछे डिफरेंट आइडियाज़ हैं कि अगर कोई सोसाइटी बहुत ज़्यादा अनइक्वल होगी जैसे, तो वहाँ ख़ास किस्म की आपको आउटकम्स नज़र आएंगी। जैसे डॉक्टर अकबर जैदी ने बात की कि इसको अंग्रेज़ी में कहते हैं इलीट कैप्चर, उर्दू में इसका कोई अच्छा सा तर्जुमा अगर आप बनाएं कि अशराफिया के हाथ में सब कुछ आ जाए, तो आपको उस माशरे की पॉलिसीज़ भी ऐसी नज़र आएंगी जो कि अशराफिया बनाएंगे और अशराफिया के लिए। इसीलिए आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ जो बजट मेकिंग प्रोसेस है उसमें वो लिप सर्विस तो देते हैं गुर्बत को और उसको, लेकिन ऑन द ग्राउंड आपको वो चीज़ें नज़र नहीं आती। इसी सारी जो यहाँ पे सड़कें बनती हैं, फॉर इंस्टेंस आपको मालूम, ये जान के बड़ी ताज्जुब होगा कि पाकिस्तान में कार ओनरशिप, हालांकि इतनी गाड़ियां नज़र आती हैं, कार ओनरशिप बहुत ही कम है। आई थिंक प्रॉब्ली 10% लोग जो हैं, इतना ही नंबर है, आई मीन एम एस वहीद ने मुझे बताया है कि 6% है, लेकिन ये नंबर तकरीबन इतना ही है, 6-10% के दरमियान कार ओनरशिप। और लेकिन तमाम सड़कें उन लोगों के लिए बनती हैं जिनके पास कार्स हैं। मतलब अगर ऐसी लोग बैठे होते आपके ऐवानों में जिनके पास गाड़ियाँ ना होती, तो सबसे पहले यहाँ पे पब्लिक ट्रांसपोर्ट में इन्वेस्ट होता। इसके एक और एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट।
अगर आप रिजर्वेशन पे आए तो खैर हालात बड़े अच्छे होंगे पिछले दिनों में, लेकिन एक वक्त था कि रियल इस्टेट पे हाई गंदगी और थोड़ा थोड़ा आते हैं रेलवे स्टेशन पे। उसी तरह जब आप एयरपोर्ट जाएं तो पूरा एयरपोर्ट धमाक रहा होता है, कहीं पे पानी का सवाल ही पैदा नहीं होता। और इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि ये दोनों चीज़ों को पाकिस्तान चलाती है, कि एक क्लाइंटल है वो यानी गरीब लोग हैं और दूसरे सर्विस के क्लाइंटल है वो अमीर और इन्फ्लुएंशियल लोग, दोनों को हुकूमत पाकिस्तान चलाती है। और उसमें आप देखें तो मैं अपनी बात को वापस लेकर के आऊँगा कि मार्केट वर्सेस स्टेट का आइडिया है कि एक तरफ सिर्फ मार्केट्स को सुप्रीम होना चाहिए, दूसरी तरफ इनइक्वालिटी कम करने के लिए स्टेट का कुछ ताल्लुक होना चाहिए। 1990 ऑनवर्ड सोवियत के बाद से ये रविश चली है कि ये तमाम बड़े इंस्टीट्यूशन दुनिया में जैसे IMF, वर्ल्ड बैंक, WTO, ये मार्केट फ्रेंडली अप्रोच को प्रमोट करते हैं पूरी दुनिया में और उसमें हम भी आते हैं। तो जब भी हमें उनके पास पैसे लेने के लिए जाना पड़ता है वो अपनी कंडीशनैलिटीज़ को लिस्ट डाउन करते हैं, जिसमें ये चीज़ हमें कही जाती है कि भाई आप स्टेट को बीच में से ज़रूर निकालें, लेट द मार्केट्स बी एज फ्री एज पॉसिबल। तो इसलिए IMF हमें ये बात करता है। और इसमें एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है जो जिसके ऊपर मैं बहुत जल्दी बात करके अपने फाइनल क्वेश्चन की तरफ चला जाऊँगा। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जिसके बारे में IMF हमें जो इसी मार्केट्स अप्रोच का हिस्सा है वो ये है कि कुछ भी हो जाए आपको फिस्कल पॉलिसी इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं। फिस्कल पॉलिसी क्या है कि जब हुकूमत पाकिस्तान एक तरह से डायरेक्टली लोगों की जेबों में पैसे डालती है, जैसे कि उसका एग्जांपल हो गया EHSAS/BISP प्रोग्राम, उसमें लोगों को पैसे दिए जाते हैं, आपकी जेब में पैसे डाल दिए, अब आप उसको खर्चें, आप यू आर फ्री टू स्पेंड इट द वे यू वॉन्ट टू स्पेंड इट। तो उसके पीछे जो आइडिया है ना वो ये कहता है कि जब भी आप गवर्नमेंट्स को इस किस्म की आज़ादी देते हैं कि वो फिस्कल साइड से चीज़ों के अंदर पैसे डालें तो उसकी अब्यूज़ होती है, क्योंकि अगर एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है उसने आवाम के पास वापस जाना है। जैसे आपने अभी इस बजट में देखा है कि अब ये बजट जो है ये इलेक्शन का बजट है, क्योंकि अब जो गवर्नमेंट है उसको मालूम है कि जब वो लोगों के पास जाएंगे वापस तो लोग कहेंगे भाई आपने हमारे लिए क्या किया। तो वो कहते हैं IMF वाले कहते हैं कि आपने फिस्कल साइड से पैसे नहीं डालने, आप सिर्फ मॉनेटरी लीवर्स को यूज़ कर सकते हैं। और मॉनेटरी लीवर कहाँ होते हैं? मॉनेटरी लीवर्स होते हैं स्टेट बैंक में, जो इंटरेस्ट रेट के साथ वो प्ले अराउंड करते हैं। और इसीलिए IMF पाकिस्तान गवर्नमेंट को कह रहा है कि आप स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को इंडिपेंडेंट कर दें ताकि किसी किस्म का असर रसूख ना इस्तेमाल कर सकें। तो अब मैंने आपको आंसर कर दिया कि IMF क्यों ये बात कहता है जो कहता है। और फाइनली मैं इस चीज़ पर बात करना चाहता था कि अब वे फॉरवर्ड क्या है। तो मैं ये समझता हूँ, मैंने जो अपना केस आप लोगों के सामने प्रेजेंट किया है, मैं ये समझता हूँ कि हमारी जो सोशल प्रायोरिटीज़ हैं वो इस किस्म की हैं, हम फोर्स करती हैं IMF के पास जाने के लिए। अभी डॉक्टर अकबर जैदी ने यह बात की और मैं उनसे बिल्कुल मुतफिक हूँ कि 39 months, सवा तीन साल के पे $6 billion लेना ये कोई बड़ी रकम नहीं है। अगर मैं आपसे ये सवाल करूँ कि इस दफ़ा पाकिस्तान के बजट में हमारे एक्सचेंज रेट के मुताबिक हम डिफेंस स्पेंडिंग पे कितना पैसे लगाएंगे, तो ये नंबर जनाब तकरीबन $10 billion है। दिस इज़ वन ईयर, कितना? $10 billion इन वन ईयर। और हम कितने ले रहे हैं सवा तीन साल में? $6 billion। तो अगर हमें स्पेस क्रिएट करनी हो 3.5 साल पे तो हम बड़े आराम से चीज़ों को मनूवर करके स्पेस क्रिएट कर सकते हैं। सवाल ये है कि हमारी जो प्रायोरिटीज़ हैं, हमारे अशराफिया की जो प्रायोरिटीज़ हैं वो इस किस्म की हैं कि उनके लिए ये बात बिल्कुल ठीक है कि हम $6 billion लेने के लिए अपनी इकोनॉमिक पॉलिसी को IMF के पास गिरवी रख दें विद दैट। क्योंकि जो भी इकॉनमी में फैसले होते हैं जिसकी तरफ डॉक्टर रियाज शेख ने जिसकी तरफ इशारा किया, वो एक पॉलिटिकल इकोनॉमिक कॉन्टेक्स्ट में होते हैं।
जिसमें किसी धड़े के पास पावर है, किसी के पास नहीं है, और जिसके पास पावर होती है उसकी ये कोशिश होती है कि उस पर टैक्स ना लगे, बाकी सब पे टैक्स लग जाए। तो ये इतना बड़ा अमाउंट नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान गवर्नमेंट जो IMF की बात सुन रही है, जिसको सुनना पड़ेगी क्योंकि उन्होंने हमने उनसे पैसे लिए हुए, आई थिंक कि हमारा फोकस ऑन रिड्यूसिंग द फिजिकल डेफिसिट, अभी पिछला साल ख़त्म हुआ है 7.1% ऑफ फिजिकल डेफिसिट, अगले साल का टारगेट है गिव और टेक 6% ऑफ GDP। मैं समझता हूँ ये बिल्कुल गलत है। आई थिंक जिस हालात से हमारी इकॉनमी गुजर रही है, जिस किस्म की स्पीड से गुर्बत ऊपर जा रही है, ये बात बहुत ज़रूरी है कि हम फिजिकल डेफिसिट पे फोकस करना छोड़ें कम से कम 2-3 साल के लिए। अगर आप 1% भी फिजिकल डेफिसिट को बढ़ने देते हैं, यानी 6% से 7% पे आप एक्सेप्ट कर लेते हैं, ये तकरीबन 520 अरब रुपए ज़्यादा है ये अमाउंट, 520 अरब रुपए ज़्यादा। तो आई थिंक और उस पैसे को आप बहुत इंटेलिजेंट अंदाज में, जो भी सोशल प्रायोरिटीज हैं, जिसमें मैंने आपको शुरू में बताया कि हमारा तालीम का सिस्टम बहुत वीक है, जिसकी वजह से ये सारे का सारा प्रॉब्लम क्रिएट हुआ है। प्रॉब्लम तो इसलिए क्रिएट हुआ है ना कि हमारी एक्सपोर्ट्स कम्पीट नहीं कर पा रही। तो अगर हमने ये ना किया तो हम IMF के पास आने वाले 100 साल भी जाते रहेंगे, क्योंकि असल प्रॉब्लम उस इकोनॉमी के स्ट्रक्चर में है जिसने वो वैल्यू एडेड चीज़ बनानी है जो दुनिया में कम्पीट कर सके। और जब तक आप नहीं कर सकेंगे, आप IMF के पास वापस जाते रहेंगे। दूसरा सलूशन क्या है कि हम हमारे जो अशराफ का फैसला कर लें कि भाई हमने 6 बिलियन इस बजट से निकाल लें, लेकिन मुझे वो होता नज़र नहीं आ रहा फॉर वेरियस रीजंस। तो मैं अभी भी अपनी गवर्नमेंट को यही मशवरा दूंगा, आप लोग एक अच्छी पॉलिसी नेगोशिएशन टीम बनाएं, IMF के साथ एक बड़ा हार्ड नेगोशिएशन करें और किसी तरह से उनसे ये स्पेस 1% ऑफ GDP वापस लें, ताकि आप इसको फोकस कर सकें, ताकि हम ऐसी चीज़ें बनाएं जिसकी दुनिया में मांग है। अदरवाइज ये साइकिल बार बार रिपीट होता रहेगा। मैं यहाँ पे अपने कमेंट्स को ख़त्म करता हूँ, मैंने बहुत ज़्यादा टाइम ले लिया, आई एम सॉरी अबाउट दैट, और मैं चाहूँगा कि अब आप लोग आके कुछ सवालात हैं तो वो आप ज़रूर। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अफदस अफजल, आपके कमेंट्स और आपकी बातें जो हैं दे आर वेरी रेलिवेंट। आपने भी तकरीबन वही बातें की हैं जो डॉक्टर अकबर जैदी ने की हैं, और हमारे दूसरे एमिनेंट पैनलिस्ट डॉक्टर रियाज शेख साहब ने भी तकरीबन यही बातें की हैं। तो एक तरीके से यहाँ पे एक कंसेंसस है हमारे पैनलिस्ट में कि अच्छा, मुझे आप लोगों के प्रेजेंस से ज़रा फ़ायदा उठाते हुए एक चीज़, इससे पहले के जो हमारे अटेंडीज हैं मैं उनको इनवाइट करूँ आपसे सवाल करने के लिए। एक डॉक्यूमेंट है जो क्रिटिकल इवेल्यूएशन ऑफ द IMF प्रोग्राम अ केस स्टडी ऑफ पाकिस्तान, जो NUST का है, 2019 में ये पब्लिश हुआ है। और एक साकिब शेरानी साहब हैं, इस्लामाबाद बेस्ड वेरी एमिनेंट इकोनॉमिस्ट, उनकी तरफ से जो रिकमेंडेशन है दैट इज़ बेसिकली अ वे फॉरवर्ड। तो ये दोनों में बड़ी ज़बरदस्त सिमिलैरिटी है और मुझे ऐसा लगा कि ये बात मुझे आप लोगों से पूछनी चाहिए, क्या ये एक बड़ा साउंड किस्म का, इज़ इट वर्केबल, इज़ इट फिजिबल? वो ये कहते हैं वेल वी एक्चुअली हम सब इस बात पे बिल्कुल मुत्तफिक हैं कि पाकिस्तान सोवरेनिटी अल्टीमेटली डिपेंड्स ऑन अचीविंग दी फाइनेंशियल फ्रीडम एंड दी सेल्फ रिलायंस। जो वे फॉरवर्ड ये बताते हैं, जो मुझे लगता है कि ये बड़ा अच्छा एक स्टेप हो सकता है, इज बेसिकली अचीविंग द गोल ऑफ क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान सोवरेन वेल्थ फंड PSWF। अब ये जो फंड है उसके कई सोर्सेज हो सकते हैं, उसका भी उन्होंने जिक्र किया है, बट सिंस वी नीड टू एक्चुअली कीप इन चेक द सॉवरेंटी ऑफ आवर कंट्री, सो वी नीड टू गिव दिस नेम टू सॉवरेन वेल्थ फंड एंड इट हैज़ टू बी वेरी सॉवरेन एंड देयर कुड बी मेनी मेजर्स कुड बी टेकन टू एक्चुअली प्रोटेक्ट दिस फंड एंड द सोर्सेज ऑफ फंड दैट्स गोइंग टू कम इन टू दिस फंड। आपका क्या ख्याल है, क्या ये इतना आसान बात है? मैं अकबर जैदी साहब से, डॉक्टर अकबर, इफ़ यू वुड लाइक टू प्लीज़
आंसर दिस के ये एक ठीक है, तजवीज़ है अपनी जगह पे, लेकिन ये फंड अगर कैसे ये क्रिएट किया जा सकता है, इसका इसकी जो लीगल हैसियत है वो किस तरीके से इंश्योर किया जाएगा, क्या इसी सिस्टम में, जो कि हमारा सिस्टम मेरे ख्याल इतना रिलायबल है नहीं, तो इसी सिस्टम में जो है आपको ये कितना बड़ा फंड आप क्रिएट कर दें जिसमें आप ये कोशिश भी करें कि इस फंड को लेके आप बाहर के मुल्कों में अपना पैसा इन्वेस्ट भी कर सकते हैं और आप बहुत सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जो है वो इस तरह की कर सकते हैं कि फिर आपको IMF की कोई ज़रूरत ना पड़े, आपको उनके पैसे की कोई ज़रूरत ना। नहीं, मैं तो बिल्कुल मुत्तफिक नहीं हूँ। मैं वाजे कर दूँ कि मैंने ये डिटेल में नहीं पढ़ा है जो आप कह रही हैं, ना साकिब का ना दूसरा। वैसे साकिब जो है वो इकोनॉमिस्ट नहीं है, वो MBA है, लेकिन बाहर वो, लेकिन हमसे पढ़े ज़्यादा पढ़े लिखे आदमी हैं, मैं मानता हूँ, मैं उनसे बहुत सीखता हूँ साकिब से। असल बात अगर समझे, कल जो है जेफ बेज़ोस या वो दूसरे जो पैसे वाले लोग हैं वो पाकिस्तान से कहें यार ये हम आपको $30 billion दे दे, कहते मैं दे देता हूँ यार, ये मेरा वेल्थ फंड है, ये ले लो $30 billion, जो चाहे इसका करो। मैं तो समझता हूँ कि ना तो यहाँ कोई ऑरेंज ट्रेन चलेगी, ना येलो ट्रेन चलेगी, ना ग्रीन ट्रेन चलेगी। वो पैसे जो हैं कुछ हमारे फौजी बड़े और कुछ सिविलियन बड़े कुछ इस टाइप के लोग उनकी जेबों में जाएंगी और वो जैसे हमारे आमदनी आती है वो खर्च हो जाती है। ये हमारा देखिए 75 साल की तजर्बे के बाद अगर किसी को समझ नहीं आई है ना, तो फिर वो उसका मतलब है कि उसने कोई तजुर्बा किया नहीं, उसने देखा नहीं, उसने समझा नहीं। तो ये अगर समझे $50 billion कह लेते हैं, $50 billion रख देते हैं किसी के अकाउंट में रख देते हैं और हमें उसका इंटरेस्ट मिल रहा है ताकि हमें पैसे दोबारा लेने ना पड़े। मैं आपको यकीन से कह सकता हूँ कि 8वें साल में वो $50 अरब ख़त्म हो चुके होंगे। 9वें साल में हम IMF के पास जा रहे होंगे दोबारा, हम उसे कहेंगे अच्छा हमें $6.2 billion दे दें, हम आपकी सारी शरायत मानने के लिए तैयार हैं। तो ये इस तरह होता नहीं है। ये जो ममालिक हैं जिनका मैंने पहले भी जिक्र किया था, कोरिया हो गया, फिलीपींस हो गया, ताइवान हो गया, सिंगापुर, शायद सिंगापुर ने भी IMF से पैसे लिए थे, मलेशिया हो गया, इन्होंने 2 साल के अंदर 1 साल के अंदर बगैर कोई ऐसी मदद दिए हुए अपनी मुल्क की तकदीर बदल दी। हमारे मेरा ख्याल है सारा जो इलीट कैप्चर का अकदस ने लफ्ज इस्तेमाल किया, आपने इलीट का किया, मैं हुक्मरानों का लफ्ज करता हूँ क्योंकि वो इलीट के साथ हुक्मरान होना भी जरूरी है, वरना क्या फायदा। मैंने आपके पास अगर पैसे हैं और आप उसका कुछ और हुक्मरानी नहीं कर रहे तो ये तो फिर आप दरवेश हुए ना, तो फिर आप बांटते रहे। लेकिन हुक्मरान मेरे लिए ज्यादा अहम लफ्ज है क्योंकि उसके सब समझते हैं मैं किसकी बात कर रहा हूँ, उसमें कौन कौन लोग शामिल है, मैं उनके नाम भी गिनवा देता हूँ। लेकिन वो जो हुक्मरान हैं उनको वो तो अयाशी करते हैं और वो ये जो कर्जे लेते हैं वो आवाम पे डाल देते हैं। आप देख लें हमारा टैक्स टू GDP रेशो कम होता जा रहा है, हमारा इनडायरेक्ट टैक्स जो है वो बढ़ता है, वो उसी पे हम इनसारी करते हैं और हमारा डायरेक्ट टैक्स जो पैसे वाले हैं उनसे ले नहीं पाते, जो पैसे बेचारे टैक्स देते हैं उन्हीं से मजीद लिए जा रहे हैं जो डायरेक्ट टैक्सेस भी देते हैं। और जो मैं जैसे मैंने कहा आप जितने नाम सारा हम एक दिन बैठ के प्रोग्राम कर सकते हैं नाम गिनवाने पे, हम शायद ये अलिफ और बे तक पहुंचे होंगे और 1.5 घंटा गुजर चुका होगा क्योंकि हम वहीं से शुरू हो रहे होंगे और हम जीम तक आते नहीं होंगे। जीम से आपको पता है क्या क्या शुरू होता है, जीम और रे के साथ। तो वो ऐसे इतने सारे नाम लिख दे सकते हैं हम। तो असल मसला तो ये हुक्मरानों का है, इलीट्स का है, कैप्चर तो है उनके पास। इलीट्स अगर कैप्चर नहीं करें तो कैसे बेकार के इलीट्स है ना, तो कैप्चर तो उनके नाम के साथ ही लिखा होता है। तो मेरे ख्याल से ये कोई फंड है ये वो, ये टेक्नोक्रेटिक सॉल्यूशंस हैं, ये मसले का हल नहीं है। मसले का हल ये है कि जब मैं तो कहता हूँ कि जब तक पाकिस्तान में शदीद इकोनॉमिक क्राइसिस नहीं आएगा हम ठीक नहीं होंगे। और मैं ये कई जगह कह चुका हूँ और लोग कहते हैं ये क्या अजीब पागलपन की बात है, मैं तो समझता हूँ कि यही बात है क्योंकि हर वक्त हमें बचा लिया जाता है। हमारे यहाँ अगर कोविड क्राइसिस था थोड़ा, अगर ये IMF हमसे कहता है हम आपको पैसे नहीं दे रहे, इनको कुछ ना कुछ ना करना पड़ता। जब हमारे पास 98 में जब हमने वो किया था न्यूक्लियर टेस्ट किया था उस वक्त एक थोड़ा सा क्राइसिस हुआ था। फिर अगर पाकिस्तान में इकोनॉमिक क्राइसिस नहीं होगा दबा कर ठीक से तो हम अपने आप को ठीक नहीं करेंगे। और हुक्मरान ही हैं, इलीट्स जो है ना वो बुरे नहीं होते सारे वक्त, हमारे शायद बुरे हैं
और मुल्कों में अच्छे एलीट्स भी होते हैं भाई, आप इंडिया की मिसाल देख लें, वो उन्होंने इंडिया के नेहरू साहब जो थे उनसे ज्यादा एलीट कौन हो सकता है, वो उन्होंने मुल्क की तकदीर बदली। महातिर साहब कौन से कोई वो क्या कहते हैं किसी मोची के पास से निकल के आए, तो पढ़े लिखे लोग हैं वो करते हैं। आप अगर इवन कोरिया की मिसाल देख रहे हैं, ये सारे ममालिक जो है एलीट्स प्ले अ रोल। हमारे एलीट जो है ना उसके दो टांगे वो बाहर के मुल्क में, एक उंगली पाकिस्तान में, ये वो घर वहां पे है, रिटायर होते जाते हैं। अब जैसे मैंने कहा आप नाम गिनवाना चाहें, मैं अभी आपको गिनवा देती हूँ, लेकिन शायद बेहतर है हम ना करें। तो ये देर इज नो सॉर्ट ऑफ बाय इन टू पाकिस्तान, यू नो। अब जो भी जिसको भी जाना होता है वो बाहर चला जाता है और वहां पे सारी, और वहां से वो कहता है कि पाकिस्तान कितना अच्छा मुल्क है। तो ये एक हमारी इलीट की बहुत सीरियस प्रॉब्लम है, और मैं ना पाकिस्तान, ना पाकिस्तान के अवाम, ना पाकिस्तान का मुल्क इनको कसूरवार ठहराता हूँ। मैं तो सिर्फ अपने हुक्मरानों को ठहराता हूँ जिन्होंने मुल्क को तब्दील नहीं किया, जो बेदखली करते हैं। आप बहरिया टाउन हो गया या गुजर नाला हो गया या ये हो गया, हमें ये आए दिन हो रहा होता है, गरीबों को पर लाठीचार्ज होता है, बनी गाला बचा हुआ है उसको, वो 1 लाख रुपए दे के वो बच गया, वो रैशनलाइज हो गया, बाकी बेचारे जो डेढ़ इंच की जो एक झोपड़ी में बैठे होते हैं। तो ये हमारी क्राइसिस पॉलिटिकल इकोनॉमी की है। सॉवरेन फंड बनाना, ये पैसे देना, ये तो दूर की बात है, हम अपने मसाइल खुद क्रिएट करते हैं। हमें चाहिए इन्हीं की निशानदेही करें और इन्हीं को ठीक करें। जी बिल्कुल सही कहा आपने, लेकिन एक गुजारिश मैं आपसे करूं डॉक्टर अकबर जैदी, जान की अमान पाऊँ तो कुछ अर्ज करूं कि आप की बातें जो हैं डेफिनेटली सब हम सुन रहे हैं, लेकिन आपका सच जो है, आप इतना, मेरा ख्याल है कि इतना सच बोलें कि दिल जो है वो बहल जाए, इतना सच ना बोले कि दिल दहल जाए, बहल और दहल में जो है वो ज़रा फ़र्क है। ठीक, अच्छा यही सवाल आपसे भी था डॉक्टर याशिफ साहब कि वे फॉरवर्ड में, एक तो अकबर जैदी साहब तो चले सैग्री नहीं कर रहे हैं कि हम एक बड़ा फंड जो है वो क्रिएट करें, हो सकता है कि उससे फिर कुछ मसाइल हल हो जाए, लेकिन कोई ऐसा स्टेप लिया जाए कुछ, चले वक्त गुजारी के लिए सही, गोश गुजार करें हुक्मरानों के कि ये करें प्लीज़। डॉक्टर समीना, एक तो बड़ा अफसोस की बात है कि आपने नस की स्टडी के ऊपर अकबर जैदी के 20 मिनट ज़ाया करवा दिए, और आपको पता है कि नस जितना इंडिपेंडेंट यूनिवर्सिटी है और जितना इंडिपेंडेंट वो सोच सकता है, तो बराए करम कोई ऐसी रिपोर्ट लाते जिस पर मुझे अकबर को या और अकदस को और मुझे बात करते हुए भी जरा खुशी होती कि हाँ ये कोई अवामी रिपोर्ट आई है। और डॉक्टर अशफाक हसन खान साहब है जो कि हमारे, छोड़े ना हाँ, वो अच्छा, जब आप जब उन दीवारों में चले जाते हैं तो फिर अकबर की तरह बोल नहीं रहते आप। अच्छा, तो वो हाँ, मैं ये कह रहा था कि ये तो आप ये जो जिस फंड्स की और ये जो हम यूटोपियन कॉन्सेप्ट्स ला रहे हैं, ये तो अभी 2-3 साल पहले चीफ जस्टिस साहब के, उन्होंने पता नहीं है कौन सा दयामीर बादशाह डैम के नाम पे पता नहीं कितने कलेक्ट किए और कितने आए और कितने चले गए, पता नहीं मुझे उसकी क्या यूटिलिटी है। आपको याद होगा 98 में जब हमने वो न्यूक्लियर ब्लास्ट किए थे, तो उसके बाद पता नहीं कर्ज उतारो और मुल्क सवारो के नाम से पता नहीं कहाँ आए थे और वो पता नहीं किसके पॉकेट में चले गए। इसी तरह जो है जब प्राइम मिनिस्टर साहब आए पीटीआई की गवर्नमेंट लेकर, तो उन्होंने पूरे जो वो थे ये जो हमारा है एक्सपेक्टेड पाकिस्तान, उन सबसे कहा था $1,000 भेजे, मुझे नहीं पता कितनों ने भेजे कितनों ने नहीं भेजे, लेकिन अगर भेजे तो वो कहाँ चले गए। तो ये वो किस्से हैं जिनकी हकीकत से ना तो कोई ताल्लुक है ना कुछ ग्राउंड रियलिटीज़ है। ये बैठ कर इस्लामाबाद के ठंडे कमरों में निकल आती हैं चीज़ें और फिर वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाती हैं मेरे और आपके शोकेस में लग जाती हैं, और जो है वो वही उनकी उनको वहीं रहना चाहिए। जहाँ तक बात है ग्राउंड रिलेटिव्स पे करनी क्या है, जो मैंने आपसे लास्ट टाइम का पूरा सार्क जो है, सार्क वो डॉर्मेंट है बिकॉज ऑफ आर पॉलिसी। हम ट्रेड जोन हैं बिटवीन साउथ एशिया टू रेस्ट ऑफ द कंट्रीज, लेकिन हमने जो है वो दीवारें खड़ी की हुई हैं, उन खड़ी की हुई दीवारों का सबसे ज़्यादा नुकसान हमारे लिए है। सवाल ये है कि हम कब अपने आप को सोचेंगे कि जी हमारा मफाद किस चीज़ में है। अगर हमारा मफाद इस चीज़ में है जो यहाँ हम एक्सपो सेंटर में करते हैं किसी वक्त जब 4-4 दिन शहर बंद होता है, या हमारा मफाद उसमें है जिसकी तरफ अकदस ने इशारा किया कि हम अपने लोगों को पढ़ाएंगे लिखाएंगे,
वो लोग जो इस वक्त मिडल ईस्ट में धक्के खाते हैं, अगदस अगर मैं आपकी बात से को एंडोर्स करूं कि धक्के खाते हैं मिडल ईस्ट के अंदर, जिनको दिन का नहीं पता होता, रात का नहीं पता होता, वो जहां पर गुलामों की जिंदगी गुजारते हैं, अगर वो इस मुल्क के अंदर कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। ये मलेशिया था, जिसी तरह अकबर ने इशारा किया कि 1970 में वहाँ लेडी डॉक्टर नहीं मिलती थी और पाकिस्तान से लेडी डॉक्टर जाती थी। सवाल ये कि जब कौमों को बनाना होता है तो उनके कुछ तरीक़ेकार होते हैं, डायरेक्शन तो बनाएं। आपने अगर सिर्फ यही करना है कि IMF का कर्जा लेना है कि चंद महीने गुजारने, चंद साल गुजारने, तो गुजारते रहे, फिर कोई अफगानिस्तान का मसला आएगा, फिर कोई वॉर अगेंस्ट टेरर आएगी, फिर आपके लिए कुछ ना कुछ निकल आएगी गुंजाइश, आप फिर कर लीजिएगा। फिर मिडल ईस्ट में कोई जो है वो क्राइसिस आएगा और फिर वहाँ उसके बेसिस पर आप कुछ कर लेंगे। तो ये तो बड़े एडहॉक से मेजर्स हैं, करने की बात है तो लॉन्ग टर्म प्लान लीजिए। थैंक यू। ये हमारे काफ़ी सवालात हैं हमारे अटेंडेंस की तरफ से, जो मेहमान हैं यहाँ पे, कामरान अब्बास, डॉक्टर कामरान अब्बास, मेरे ख्याल है ये हमारे कोलीग हैं ARC के मेरे। कामरान, आप पूछना चाहते हैं, प्लीज आप जरा एक शॉर्ट सवाल करें ताकि फिर जो हमारे जो डिस्टिंग्विश पैनलिस्ट हैं उनको जवाब देने का मौका मिले, या आप जिनसे नहीं, मैम एक्चुअली मेरा जर्नल क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये है कि पर्टिकुलरली जैसे डॉक्टर अगदस ने कि व्हाई वी हैव टू गो टुवर्ड्स द IMF एक क्वेश्चन रेज किया था, उसमें उन्होंने कहा था कि हमारा वी शुड नीड टू टेक रिफॉर्म इन एजुकेशन सिस्टम। अब यहाँ से रिलेटेड मेरा एक क्वेश्चन है कि हम एजुकेशन सिस्टम के अंदर किस तरीके से पहले रिफॉर्म लेकर आ सकते हैं। इशू ये है क्योंकि हमारा एजुकेशन सिस्टम जो है वो इस वक्त हाईजैक हुआ हुआ है एक प्राइवेट सेक्टर की हाथों, और प्राइवेट सेक्टर का ये हम इकोनॉमिक्स के अंदर बहुत एक बेसिक सा रूल स्टडी करते हैं कि प्राइवेट सेक्टर जब भी आता है उसका ऑब्जेक्टिव जो होता है वो प्रॉफिट होता है। तो ये हमारे सामने क्लियरली नजर आ रहा है कि फ्यूचर के अंदर किस तरीके से ब्रेन आउट हो रहा है, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर यहाँ पे सिर्फ बल्क ऑफ स्टूडेंट को हर सेमेस्टर के अंदर या यानी एनुअली ट्वाइस दो दफा एडमिशन देता है और 5,000-6,000 स्टूडेंट को ग्रेजुएट करके वो पास आउट कर देता है। तो फ्यूचर उसमें सिर्फ उनका ऑब्जेक्टिव ये होता है कि क्वालिटी के ऊपर वो हर तरीके से कॉम्प्रोमाइज कर रहे होते हैं कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की स्ट्रेंथ बढ़े, एक तो ये चीज। तो जब तक ये प्राइवेट सेक्टर के पास होगा और गवर्नमेंट का इसके ऊपर कोई चेक एंड बैलेंस नहीं होगा तो इट इज नॉट पॉसिबल कि हम किसी भी तरीके से एजुकेशन सेक्टर के अंदर हम रिफॉर्म लेकर आ सकें। और सेकंड दूसरी चीज, जैसे सर ने बात की थी डॉक्टर अकबर जैदी ने कि हमारा स्टार्ट होता है हम जिम पे आकर रुक जाते हैं, तो अब यहाँ पे भी आप देखें जैसे नर्स की भी एग्जांपल आई थी, तो हमारा आई थिंक एग्जैक्ट मुझे फिगर नहीं पता, यानी मेजॉरिटी ऑफ द यूनिवर्सिटीज इस वक्त, यानी जो बड़ी यूनिवर्सिटीज हैं जो प्राइवेट सेक्टर की हैं, वो इस वक्त हमारी एक पर्टिकुलर क्लास और पर्टिकुलर सेक्टर या पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट के थ्रू कंट्रोल्ड हो रही है, जिनके ऊपर हम क्वेश्चन भी नहीं उठा सकते, उनका नाम भी नहीं ले सकते हम, और वहां पे भी क्वालिटी को ड्रेन आउट किया जा रहा है, उसमें कोई इसमें दूसरी नहीं है। तो अब आप मुझे बताएं हम किस तरीके से चेंज लेकर आएंगे। सेकंड चीज, जब हम टैक्सेस के रिफॉर्म की बात करते हैं या कोई इंक्रोचमेंट हटानी है कराची के अंदर या कहीं पे भी हटानी होती है, जब भी हमारे पास ये होता है कि सिविलियंस के ऊपर से हटाई जा रही होती है तो वहां पे तो वो बिल्कुल फेयर ट्रायल चल रहा होता है, जहां वो किसी और सेक्टर के ऊपर या किसी एक और क्लास के ऊपर अगर बात रुकती है तो वहां पे फिर हमारे हाथ रुक जाते हैं, ना हम वहां पे कोई टैक्स रिफॉर्म लेकर आ पाते हैं, ना हम वहां से उन लोगों को हटा पाते हैं चाहे वो इंक्रोचमेंट कर रहे हो, मार्केट को डिस्टॉर्ट कर रहे हो। तो इसीलिए मुझे तो यहाँ ये नजर आता है फ्यूचर के अंदर कि हमें अपने बच्चों को पढ़ाना नहीं चाहिए बल्कि यहाँ पे बिजनेस के अंदर इन्वॉल्व कर देना चाहिए, क्योंकि बिजनेस के अंदर जितना पाकिस्तान में आप स्पेकुलेट करके प्रॉफिट अर्न कर सकते हो जिसका कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, तो फ्यूचर के अंदर वो बहुत ईजिली मिलियनर्स बन जाएगा, जबकि एजुकेशन हासिल करने के बाद तो वो 25,000-30,000 की जॉब करेगा और उसके बाद वो स्टिल हैंड टू माउथ रहेगा। तो मुझे ये पूछना है कि यस सवाल कंप्लीट कर ले, क्या पूछना? यस, मैं यही पूछना चाह रहा था कि किस तरीके से रिफॉर्म लेकर आ सकते हैं इन तमाम कंस्ट्रेंट के बावजूद, तो ये मैं पूछना चाह रहा हूँ। मेरा ख्याल है कामरान के सवाल काफी लोडेड हैं, अगर पहले डॉक्टर अकदस आप इसका जवाब देना चाहें, और मेरा ख्याल है बाकी और काफी हाथ यहाँ पे नजर आ रहे हैं, तो सबको मौका मिलना चाहिए। जी जी डॉक्टर अकदस, आप कुछ बहुत ही एक गहरा और डीप
सवाल पूछा है कि कैसे ये हो सकता है। देखें कैसे का तो नोबडी नोज द आंसर टू कैसे मैं, लेकिन ये है कि मैं कुछ अपने व्यूज़ आपको बता सकता हूँ। पहली बात तो ये है कि मेरा ख्याल है कि जब भी हम बात करते हैं ना रिफॉर्म्स की, आई थिंक ये रिफॉर्म्स की बात करना हमें छोड़ना पड़ेगा। हमें रिफॉर्म्स नहीं चाहिए इस सोसाइटी, हमें चाहिए जस्टिस, हमें इंसाफ चाहिए सोसाइटी के अंदर, और हमें चाहिए इकोनॉमिक जस्टिस, हमें पॉलिटिकल जस्टिस, सोशल जस्टिस, ये हमें चाहिए। और उसी का एक उसकी एक कड़ी है कि आपका जो निज़ाम तालीम है कम अज़ कम वो इस लेवल का हो कि ये जो एक बाइफर्केशन या एक ये जो डिफरेंस क्रिएट होता है इस मुल्क में, इस माशरे में, बिटवीन दोज हु स्पीक गुड इंग्लिश एंड दोज हु डोंट स्पीक गुड इंग्लिश, ये कम अज़ कम ख़त्म किया जा सके। और ये सिर्फ तभी हो सकता है जब आपकी स्टेट ये गारंटी करे कि इस माशरे में एक निज़ाम तालीम होगा सबके लिए। अब अगेन दिस टेक्स अस बैक टू द आइडिया मार्केट वर्सेस स्टेट, जिसकी मैंने पहले बात की थी कि जिन इंटरनेशनल बॉडीज के काम कर रहे हैं उन्हीं यहाँ के बड़े पॉलिसी मेकर्स बन जाते हैं, वो कभी भी आपको स्टेट को ये काम नहीं करने देंगे। क्योंकि बहुत कम लोगों को ये बात समझ आती है, क्योंकि जब भी लोग स्टेट की बात करते हैं ना कि स्टेट बीच में आए और वो ये काम करे या वो काम करे, स्टेट ही वो इदारा है जो एक माशरे के अंदर एक थोड़ी बहुत रीडिस्ट्रीब्यूटिव पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट कर सकता है। तो मेरा ख्याल ये है कि ये कहना बहुत आसान है कि हमें, मैंने पहली बार ये की है कि हमें रिफॉर्म्स की नहीं जस्टिस की ज़रूरत है। जस्टिस में डेफिनेटली हमें एजुकेशन सेक्टर में भी जस्टिस चाहिए, और उसका सिर्फ एक ही तरीका है मेरी नज़र में, और वो है कि स्टेट को इतना ताकतवर बनाया जाए कि वो इस किस्म की रीडिस्ट्रीब्यूटिव पॉलिसीज़ कर सके। अब ये कैसे होगा, कब होगा, इसके बारे में तो कोई नहीं जानता, क्योंकि किसी मुस्तकबिल का हाल कोई नहीं जानता। अगर आप अभी देखें तो ये काम होता नज़र नहीं आ रहा पाकिस्तान के अंदर अगले चंद सालों के अंदर, लेकिन जो भी किसी माशरे की पॉलिटिकल लाइफ होती है उसमें तब्दीली आती है। जब तब्दीली आती है, जब सोशल चेंज आता है, जब लोगों की कॉन्शियसनेस बदल जाती है, तो उसमें फिर ज़्यादा देर नहीं लगती। आई थिंक द ओनली वे फॉरवर्ड प्रॉबेबली इज़ थ्रू डेमोक्रेटिक मीन्स, और मेरा ख्याल है कि अगर हम अपनी डेमोक्रेसी या क्वालिटी ऑफ डेमोक्रेसी को बेहतर बनाएँ, उसके अंदर ऐसे लोग आ सकें जो कि सिर्फ जिनके पास मौरूसी दौलत ना हो, आई थिंक ये चेंजेस आ सकते हैं। बट ये दिस इज़ अ वेरी डिफ़िकल्ट टास्क। मैं यहाँ पे खत्म करूँ, मेरे कॉलीग हैं मेरे साथ बैठे हुए हैं ARC के, ये भी एक सवाल पूछ सकते हैं अगर आप सवाल। जी असगर, आपकी आवाज़ नहीं आ रही। अच्छा, अब आवाज़ आ रही है मेरी? जी जी। अच्छा, मैं बस मैडम, मैं मुख्तसर सा सवाल डॉक्टर अकबरजरी से। डॉक्टर साहब, आप कह रहे थे कि हम IMF के पास जो है वो IMF खुद नहीं आता बल्कि हम जाते हैं IMF के पास। पता नहीं ये बात किस हद तक ट्रू है या नहीं है, लेकिन अगर थोड़े से हिस्टोरिकल आप देखें कि जब एरा ऑफ द स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट हुआ 1988 के बाद, और लिबरलाइजेशन पॉलिसी और एक वर्ल्ड न्यू वर्ल्ड ऑर्डर आया, दूसरी चीज़ें आई, तो उसी वक्त जो है वो हमारी जो केयरटेकर गवर्नमेंट जब भी बनी, चाहे वो 1988 के हो चाहे वो 1993 के अंदर केयरटेकर गवर्नमेंट हो, उसमें चाहे जावेद बरकी की 1988 पे उन्होंने एरा ऑफ द स्ट्रक्चर एडजस्टमेंट वाशिंगटन के कंसेंसस से हमने उसको अडॉप्ट किया। इसी तरह 1993 के अंदर जब मुइन कुरैशी साहब की गवर्नमेंट आई, तो उस वक्त भी हमने वाशिंगटन के कंसेंसस से हमने इस चीज़ को अडॉप्ट किया। दूसरी बात यह है कि IMF के पास जाना एक और मजबूरी नहीं है डॉक्टर साहब, कि आया क्रेडिबिलिटी का इशू है, और डेवलपिंग कंट्रीज खासतौर पर पाकिस्तानी में जितनी भी डोनर एजेंसीज हैं, जैसे इसकी मिसाल मैं ये आपको ये दे सकता हूँ कि आप अगर कोई घर खरीदने जाते हैं, कोई फ्लैट या कोई भी यहाँ पर पाकिस्तान में, अगर हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन या कोई बैंक उस पर लोन दे दे, तो उसका मतलब उसका डॉक्यूमेंट्स ठीक है, उसकी क्रेडिबिलिटी इस तरह बन जाती है। तो क्या IMF के हवाले से, IMF जो दुनिया में जो हम फाइनेंशियल और डोनर एजेंसी से हम बोर्ड करते हैं, तो ये जो क्रेडिबिलिटी का इशू, अगर IMF हमें लोन दे रहा है, सारी चीज़ें कर रहा है, हम अगर हम IMF प्रोग्राम के तहत चल रहे हैं, तो वो तमाम आसानी के साथ फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी आ जाती हैं और तमाम चीज़ें भी आ जाती हैं। तो ये एक दो चीज़ें हैं जो मैं अकबर जी साहब से मेरा सवाल था। थैंक यू।
थैंक यू सर। कमाल है, देखिए बात ये है कि सर्टिफिकेट हमें क्यों चाहिए आईएमएफ से जाके, अगर हमारी मईशत सही है तो हमें क्या करना है किसी और से हम जाके सर्टिफिकेट मारे। मलेशिया तो नहीं मांगता, ये बाकी ममालिक नहीं, इंडिया तो किसी से नहीं मांगता, हत्ता के बांग्लादेश भी नहीं मांगता, वो भी कहता भाई हम हैं जैसे हैं। क्या पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क रह गया है जिसको कहीं से सर्टिफिकेट चाहिए कि लोग पैसे हैं? मैं तो कहता हूँ ये कर्जे की जो जो है ना, जो हमें नशा लगा हुआ है वो कभी ख़त्म नहीं होगा अगर हम जाके नशे में जाके उनसे कहते हैं कि हाँ अब हमारे पास पैसे आ गए, IMF के चलो वर्ल्ड बैंक भी दे देगा, ये मेरे ख्याल बिल्कुल, मैं तो इससे बिल्कुल मुत्तफिक नहीं हूँ। दूसरा जो आप कह रहे हैं कि हाँ ये न्यू लिबरल वाशिंगटन कंसेंसस वगैरह ये सारा उसका हिस्सा है, अब तो वाशिंगटन कंसेंसस भी ख़त्म हो गया, उसका कोई खास कंसेंसस नहीं रहा। अब आप देखें कम ममालिक ऐसे हैं जो IMF पर इतने मुनहसर हैं जिनका वजूद IMF ख़त्म हो जाए तो पाकिस्तान भी ख़त्म हो जाएगा। अजीब बात हो कि अगर आपका जो हेरोइन बेचने वाला है अगर उसको किसी ने उठा लिया आके, तो जो आपका जो हेरोइन पीने वाला है उसका होगा क्या? उसका तो वही बुरा हाल होगा, या तो वो ठीक हो जाएगा। मैं आपसे बार बार यही कह रहा हूँ आप IMF हटा दें और उसके बाद देखें पाकिस्तान कैसे ठीक होता है। हमारे पास देखें, जब आपके पास कोई सहारा होता है, आपको पता होता है कि यार कुछ भी हो जाए मैं कंगला हो जाऊं, चचा हैं चचा के पास पहुंच जाएंगे, चची के पास पहुंच जाऊंगा, ताई हैं या दादी हैं नानी हैं, हमारे नानी दादी बैठी हुई अमेरिका में वाशिंगटन में, एक व्हाइट हाउस में और एक इधर है। तो ये जब ये सारा जो चक्कर है ना, हम हमेशा इन लोगों के पास भागते हैं। तो मैं तो समझता हूँ कि ये इसी ने हमें तबाह किया है। इसमें ये जो समीना ने शुरू में जो बात की थी ना, हमारा अक्सर ये आता था और अब मेरे ख्याल है ये दोबारा अगले महीने से फिर शुरू हो जाएगा जब अमेरिकी फौज यहाँ से चले जाएंगे, कि वी आर ए जियो स्ट्रेटेजिक पोजिशन, वी आर ए न्यूक्लियर स्टेट। आप समझ जाए क्या होने वाला है पाकिस्तान के साथ। ये सारी बातें जो है कि हमारी जो हम एक तरफ चाइना है हमारा दोस्त सो कॉल्ड, एक तरफ पूरा मिडल ईस्ट है सऊदी अरेबिया सो कॉल्ड दोस्त, एक तरफ ये कजाकिस्तान वगैरह है वहां पे है, और ये और हम ऐसे स्ट्रेटेजिकली है और ऊपर से हम न्यूक्लियर पावर भी है। इसी ने तो हमें बर्बाद किया है कि ये जियो स्ट्रेटेजिक वगैरह का हम किराया, हम अपने पाकिस्तान जहाँ है उसका किराया ले रहे हैं, कि ग्वादर का हम किराया ले रहे हैं, हम अपनी क्या डेवलपमेंट कर रहे हैं, ये सारे इश्यूज हैं इसमें। अभी तक हमने जियो पॉलिटिक्स की बात नहीं की थी, लेकिन अब लेटली जो बात हुई है मेरे ख्याल ये कहना जरूरी है। फाइनेंशियल टाइम्स में जो खबर आई थी, अगर कोई खबर जिसको डिनाई किया जाए, हर एक शख्स डिनाई किया जाए, आप समझने सही है, ये खबर आई थी कि IMF हम पे थोड़ा नरमी करेगा क्योंकि हम अमेरिका को अड्डे दे रहे हैं, फौजी अड्डे, अमेरिका को फौजी अड्डे देंगे तो अमेरिका के साथ हमारा एक सौदा हो गया अफगानिस्तान के बाद, IMF हम पे नरमी करेगा, अयाशी कर लो जितनी करनी है। तो हम अपना ठिकाना सही करते नहीं है, तो मैं तो मुझे कोई सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, मुझे मुल्क को सही करना। मेरा ख्याल है कि अब डॉक्टर लुबना नास काफी देर से हाथ इनका उठा हुआ। लुबना आप कुछ पूछना चाह रहे? जी थैंक यू डॉक्टर समीना। मेरा क्वेश्चन डॉक्टर अकदस से था और क्वेश्चन ये है कि हमें अपनी तरजीहात को रिविजिट करने की ज़रूरत है। इन्होंने कहा कि एक्सपोर्ट्स आपके पास नहीं है, चूँकि आपके पास एक्सपोर्ट नहीं है तो फिर आपको कर्जा लेना पड़ता है, आपकी आमदनी नहीं है और आप जाते हैं करंट अकाउंट में डेफिसिट होता है, बैलेंस ऑफ पेमेंट प्रॉब्लम होता है, तो आप IMF के पास जाते हैं। अब आप ये देखिए आपकी तरजीहात क्या है, या तो आप इम्पोर्ट सब्सटीट्यूशन बना रहे हैं, आप सारी उन पॉलिसीज़ को बनाते हैं जो कि इम्पोर्ट सब्सटीट्यूशन को फेवर करती हैं, या फिर आप उस 60% से ज़्यादा कॉटन और कॉटन मेडअप्स बना रहे हैं। तो जब आप एक कमोडिटी पे फोकस करेंगे, तो अभी आप रिसेंटली देखिए कि हमारा बजट जो था ट्रेड डेफिसिट में चला गया, और किस लिए गया कि हमारी कॉटन की प्रोडक्शन जो थी वो लोएस्ट हुई, और फिर हमने कॉटन इम्पोर्ट की अपनी एक्सपोर्ट को जो है था वो सपोर्ट करने के लिए। तो जब पाकिस्तान अपनी डाइवर्सिफिकेशन नहीं करेगा एक्सपोर्ट्स के अंदर और सिर्फ किसी एक ही कमोडिटी या उससे उसकी एफिलिएटेड कमोडिटी पर इन्हिसार करेगा और इस चीज़ को अपनी ग्रोथ स्ट्रेटजी में नहीं शामिल करेगा, तो आप तो हमेशा IMF के पास जाएंगे। नंबर वन, आप अपने रिसोर्सेज को सही तरह इस्तेमाल नहीं कर रहे। दूसरे, एक्सपोर्ट की कॉम्पिटिटिवनेस जो है वो बिल्कुल डिपेंड करती है कि इनपुट्स कैसे हैं आपके। अब उसमें आगे आपका लेबर जो है आपका वो लीस्ट प्रोडक्टिव है। इन्होंने जो थी वो एग्जाम्पल दी कि उसमें 5.4 ईयर्स ऑफ स्कूलिंग है जो कि लीस्ट हैं इस ग्रुप ऑफ कंट्रीज़ में।
आप सिर्फ ईयर्स ऑफ स्कूलिंग की बात कर रहे हैं, आप क्वालिटी ऑफ एजुकेशन की बात भी कीजिए कि आप जो हैं इस वक्त जो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आई, आपके यहाँ लर्निंग पॉवर्टी 60% है, आपके यहाँ जो लॉसेस हो रहे हैं लर्निंग लॉसेस, वो आपके जीडीपी का 67 से 155 बिलियन बनते हैं। और ये कोई ये एक ओपन सीक्रेट है, तमाम पॉलिसी मेकर्स को भी पता है और हुक्मरानों को भी पता है। और आप देखिए कि उसका इलाज किस तरह हो रहा है, इलाज हो रहा है डिमांड ड्रिवन इंटरवेंशंस के जरिए, यानी आपने वसीला तालीम प्रोग्राम शुरू किया है। आप ये बताइए कि लीकेजेस, आप देखिए ना लीकेजेस कहाँ हैं। आपको मैं एक और रिपोर्ट का हवाला दूँ, जो विल्सन रिपोर्ट थी उसमें फाइंड आउट किया गया है कि आपकी जो प्रोविंशियल बजटरी एलोकेशंस हैं एजुकेशन की, वो 17 to 28% हैं जीडीपी का, और यूनेस्को कहता है कि ये सिर्फ 15% भी हों तो ठीक है। तो आप तो उस बार से भी ऊपर जा रहे हैं, लेकिन फिर भी आपके यहाँ ये मसाइल हैं जो कि लर्निंग पॉवर्टी के हैं, लर्निंग लॉसेस के हैं, तो उनको एड्रेस किस तरह से किया जाएगा? यहाँ पर सप्लाई साइड फैक्टर्स को भी देखने की ज़रूरत है। तो मेरा इनसे क्वेश्चन ये है कि आप दोनों तरफ देखिए कि कॉम्पिटिटिवनेस किस पर डिपेंड कर रही है। अगर ह्यूमन कैपिटल पे कर रही है तो आपने ह्यूमन कैपिटल एक्यूमुलेशन आइंदा सालों में करनी किस तरह से है, यानी अपनी प्रायोरिटीज को रिविजिट करें। और इस मेरे ख्याल में इससे बेहतर कोई टाइम नहीं होगा कि हम इसे रिविजिट करें। बहुत शुक्रिया समीना। ओके थैंक यू लोगी जी। डॉक्टर से मुझे ये समझ नहीं आया कि मैं जो इन्होंने बात की है वो मेरी जो बात थी उससे कैसे मुख्तलिफ है। मेरे ख्याल में मैंने इसी किस्म की कोई बात की थी, तो मैं कम्प्लीटली इनसे मुत्तफिक हूँ जो इन्होंने बात की है कि जो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है उसमें बहुत प्रॉब्लम्स हैं। मैंने तो एक एग्जांपल दिया था आपको अपने ईयर्स ऑफ स्कूलिंग का, तो तरजीहात को बदलने की अक्सर बदलने की ज़रूरत है, मैं ये कह रहा हूँ। और लेकिन जो बात मैं कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि ये इतना आसान नहीं है एकदम से बैठ जाना और ये कह देना कि आज से हमारी जो तरजीहात हैं एज बतौर माशरा वो अब ये होंगी। तो बात समझने की है जो इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट को जो बात समझने की सिटिंग इन अ डेवलपिंग कंट्री, वो ये समझने की है कि जो पॉलिसी बनाई जाती है, जो इकोनॉमिक पॉलिसी बनाई जाती है, दैट इज़ फॉर्म्ड विद इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ अ सर्टन पोलिटिकल इकॉनमी। उसका मतलब ये है कि कुछ लोगों के पास एक सिस्टम में पावर होती है, वो अपने बेनिफिट के लिए कुछ किसी किस्म के रूल्स और रेगुलेशंस बनाते हैं जिसका नुकसान पूरी सोसाइटी को होता है। अब इसको चेंज कैसे किया जाए? देखिए, इसके दो तरीके हैं। इसका पहला तरीका तो ये है कि उन लोगों के पास पावर ना रहे जिनके पास पावर है, वो रास्ता है रेवोल्यूशन का। दैट इज़ द वे, वायलेंट वे, जिसके थ्रू माशरों में तब्दीलियां आती हैं। अगर तो आप उसके लिए रेडी हैं आप सब, तो ठीक है, आप निकलें और इस निज़ाम को बदल दें, बट गुड लक टू यू फॉर दैट। मेरा ख्याल है वो होने नहीं वाला, क्योंकि अब आजकल के ज़माने में जो स्टेट है, ये जो वेबेरियन आइडिया ऑफ स्टेट है ना, कि इट हैज़ अ मोनोपोली ओवर द यूज ऑफ वायलेंस, मतलब मेरा ख्याल है कि जो मॉडर्न स्टेट्स हैं उनके पास इतने ज़्यादा, वो इतनी एफिशिएंट हो गई हैं इन टर्म्स ऑफ यूजिंग वायलेंस इवन अगेंस्ट देयर ओन पीपल, कि ये तो रास्ता चलाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। हमने देखा है पिछले दिनों में कुछ लोगों ने ट्राई किया, तो मेरा ख्याल है कि इसका एक और रास्ता है, वो रास्ता जो है ना वो पीसफुल रास्ता है, वो ग्रेजुअल रास्ता है। वो रास्ता ये है कि हम अपने डेमोक्रेसी को, जो हमारा डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन हैं, उनको पावरफुल बनाएं। इसका मतलब ये है कि हम ऐसे लोगों को एवेंचुअली ऊपर लेकर के आए जिनको मरूसी दौलत की ज़रूरत नहीं है MNA, MPA या सेनेटर बनने के लिए। तो आई थिंक वो एक ग्रेजुअल रास्ता है, और मैं ये समझता हूँ कि अगर हम अपनी डेमोक्रेसी को बेहतर बनाने में कामयाब हो जाते हैं इन अबाउट 10 years, तो आई थिंक हमारी पॉलिसीज भी फिर ऐसी बनने लग जाएंगी जिनमें आपको एक प्रो पीपल या प्रो पुअर ह्यूज या कलर्स जिसके नज़र आएंगे। तो अगेन कि ये बहुत मुश्किल सवालात हैं। और फाइनल बात मैं ये करना चाहता हूँ कि यहाँ पे ये बात कही गई कि देखें इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन की ज़रूरत है एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात इन्होंने कही लुबनान ने, और मुझे तो ये समझ नहीं आती कि हमारे यहाँ इतना एक डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, यानी कि कुछ लोग पहले IMF में काम करते हैं, फिर वो पाकिस्तान आके आपके लीडिंग पॉलिसी मेकर्स बन जाते हैं, तो क्या एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं होगा बिटवीन जब पाकिस्तान से
आईएमएफ बात करेगा या आईएमएफ पाकिस्तान से बात करेगा तो क्या एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं आएगा? ये इसी तरह से है कि अगर आप अमेरिका से फौजी इमदाद ले रहे हैं तो ऐसा तो नहीं होता कि उनका कोई एयर मार्शल यहाँ भेज दिया जाता है आपकी एयरफोर्स के ऊपर बैठने के लिए? तो मैं ये समझता हूँ कि हमें इस कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की तरफ भी देखना चाहिए और ऐसे लोगों को पावरफुल पोजिशंस में नहीं रखना चाहिए जिनका माजी में कोई ताल्लुक रहा हो आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक या वॉशिंगटन कंसेंसस इंस्टीट्यूशन से, क्योंकि ये जो इंस्टीट्यूशंस हैं ये इन थ्योरी प्रो पीपल नहीं है। थैंक यू। ओके, थैंक यू सो मच डॉक्टर अब्दस। एहतिशाम उल हक साहब हैं यहाँ पे। एहतिशाम साहब, आप सवाल पूछने चाह रहे हैं? Okay, first of all, thank you so much for such a wonderful and informative session. Because basically, I'm a PhD student in Germany. और जो मेरा पीएचडी टॉपिक है इट्स द सेम अबाउट पाकिस्तान्स रिपीटेड करेंस ऑफ पेमेंट्स क्राइसिस एंड कंटिन्यूड आईएमएफ फेलोर प्रोग्राम्स। तो मेरा सवाल जो है ना डॉक्टर जरीफ साहब से और रियाज शेख साहब से, एंड आई हैव टू आस्क फ्रॉम डॉक्टर अकदर साहब, बट ड्यू टू लैक ऑफ टाइम सो आई कैन गेट बैक टू यू आफ्टर द सेशन। तो जिस तरह के डॉक्टर जरीफ साहब ने एक्सप्लेन किया कि पाकिस्तान हैज नॉट नेदर इम्प्लीमेंटेड आईएमएफ रिकमेंडेशंस, या फिर हमने इसके अलावा जो है ना जो अल्टरनेटिव स्ट्रेटजीज है वी हैव ऑल्सो डिड नॉट इम्प्लीमेंट लाइक इन मलेशिया या फिर चाइना हो गया, इंडिया हो गया। और जैसे कि रियाज साहब ने एक्सप्लेन किया कि ही एक्सप्लेन अबाउट ग्राम्शियन हेजेमनी, कि जिस तरह हम हमारे जो मुल्क में जो हमारा जो हमारी जो एलीट क्लास है या एलीट कैप्चर, हाउ दे हैव सिक्योर्ड द कॉन्सेप्ट ऑफ द जो हमारे कॉमन आम पीपल है, आम लोग हैं। तो ऑफ कोर्स अगर हम देखें यूजुअली जिस तरह की ग्रामशी ने एक्सप्लेन किया है तो इट्स इजी टू से कि हमारी जो एलीट क्लास है उन्होंने या ना तो दे डिड नॉट डू एनीथिंग टू इम्प्लीमेंट द टैक्स रिफॉर्म्स या फिर हाउ टू टू इंक्रीज द एक्सपोर्ट्स और या टू अप्लाई समथिंग दैट इज गुड फॉर द इकोनॉमी। तो मेरा बेसिक सवाल जो है ना कि इन कॉन्सेप्ट ऑफ पाकिस्तान के जो हमारी एलीट क्लास है, हाउ दे सिक्योर्ड the consent from the public for their own interest, जो पिछले हमारे 30 साल में हम हमारे जो इलेक्टर से स्पेसिफिकली इन पाकिस्तानी कॉन्स्टेंट कि हम क्यों दे एवरी टाइम दे हमारे जो इलेक्टेड पॉलिटिशियंस हैं दे कम टू द पावर कॉरिडोर्स एवरी टाइम एंड दे एंड आम बात यह है ना कि पब्लिक सपोर्ट्स देम एवरी एनी टाइम और वी गो टू IMF ऑल द टाइम। सो how in Pakistani context or specific if you can specifically briefly explain ke kaise jo hamari elite class hai hamari jo awam se jo hai na wo concept secure kar rahi hai for their own interest। thank you। aapke khayal mein yani jaise election mein ye jeet ke phir assemblies mein aate hain to shayad unhi ke consent se jinke ye vote lete hain ya IMF program wagaira jo hai wo implement kar ye Dr. Akbar Zaidi haan ji mehar ye dekhiye बेशतर मुल्कों में तो ऐसे ही होता है कि एलीट क्लास ही इलेक्ट होके आती है। ये डेमोक्रेसी एक अजीबोगरीब चीज़ है, गरीब लोग अमीर लोगों को इलेक्ट करते हैं क्योंकि वो समझते हैं कि अमीर लोग आएंगे तो शायद गरीब लोग भी वैसे हो उनकी भी हालत बदले या कम से कम उनका एक भरोसा है अमीरों पे। लेकिन फॉर्चुनेटली हम देख रहे हैं बोलीविया में, पेरू में, वेनेजुएला में, ऐसे मुल्कों में अनफॉर्चुनेटली हमें अभी वो हवा यहाँ नहीं पहुँची कि किस तरह के लोगों को लाना चाहिए। और हमारे यहाँ सिर्फ जो ताकतवर तबका है वो उसका कंट्रोल है। उसकी एक वजह भी ये है कि पाकिस्तान में जमहूरियत नहीं आई और कुछ अरसे के लिए आती है फिर चली जाती है और वो एक कंट्रोल डेमोक्रेसी या फौजी आमरीत इतने दिहाइयों तक रही है, उसका भी अंजाम होता है। लेकिन कुछ मुल्कों में ये बदला भी गया है, मसलन ब्राज़ील की बुनियाद बहुत अच्छी है कि लूला आया और उसके बाद अब फिर उम्मीद है कि वो दोबारा इलेक्ट होके आएगा। तो लातिनी अमेरिका में कम से कम जहाँ पे कुछ एक जैसे ये अक्तस भी बात कर रहे थे वो ग्रेजुअलिज्म की बात कर रहे थे, बहर ग्रेजुअलिज्म की भी कई शक्लें होती हैं। और अगर वो बोलीविया, पेरू, इवन चिली और ये क्या ब्राज़ील में अगर इस तरह के लोग इलेक्ट होके आते हैं तो डेमोक्रेसी जो हमारे मुल्क में जैसी भी है कम से कम कुछ मुल्कों में उसकी एक राह भी होती है। तो हिम्मत तो नहीं हारनी चाहिए, कोशिश तो ये करनी चाहिए कि मिडिल क्लास या इस तरह के लोग जो सियासी तौर पे कुछ शऊर रखते हैं, और हम देख रहे हैं पाकिस्तान में
तरह तरह की पाबंदियों के बावजूद पॉलिटिकल पार्टीज हैं, मैं कहता हूँ पश्तून तहफ्फुज मूवमेंट जो है, जो उसका एक रुख एक पॉलिटिकल पार्टी की तरफ जा रहा है, उसके नुमाइंदे भी हैं नेशनल असेंबली में, उनको मौका मिलता है बोलने का, अवामी वर्कर्स पार्टी है, ऐसी छोटी छोटी पार्टियां हैं। और ये आप अगर ग्रीस में भी देखें, स्पेन में भी देखें, पुदेमोस है, वो स्टेरिसा है ग्रीस में, आई है चली नहीं चली, ठीक है ऐसा भी होता है। तो ये एक अमल है जहाँ पे मुख्तलिफ तबकात, मुख्तलिफ ग्रोह, मुख्तलिफ तबकात के ग्रोह आते हैं और वो क्या कहते हैं तब्दीली लेके आते हैं। जैसे मैंने हिंदुस्तान की बात की थी, अगर आप देखें आज़ादी के बाद जो वहाँ पे जो तबका जो इलेक्ट होके आया था, यानी इलेक्शन के जरिए, वो बहुत ही इलीटिस्ट था। गांधी साहब कभी इलेक्ट नहीं हुए थे, नेहरू इलेक्ट हुए थे और उनकी पार्टी उनकी सोच हुई थी और उन्होंने हिंदुस्तान को बहुत अच्छी तरह बहुत बुनियादी तौर पर तब्दील कर दिया। और जिसका ये जो IIT तो IIM जो अकदस भी बात कर रहे थे तालीम के हवाले से, वो उसी दौर की हैं, वो अभी कोई 21वीं सदी में एकदम से नहीं आई। तो हमें कई मिसालें मिलती हैं। तो एहतशाम का जो सवाल था कि मैं भी जमहूरियत से बहुत मायूस हूँ, खासतौर पर पाकिस्तान की जमहूरियत से तो बहुत ही ज़्यादा मायूस हूँ, तंग हूँ, लेकिन मैं ये नहीं समझता कि जमहूरियत के अलावा हमारे पास कोई कोई आवाज़ उठनी चाहिए कि या कोई चॉइस होनी चाहिए। हम जमहूरियत ज़्यादा लेके आए, ज़्यादा गहरी लेके आए, उसको ज़्यादा मजबूत करें, शायद 50 साल के बाद 30 साल के बाद होपफुली जल्दी कुछ ऐसे लोग निकल के आएंगे जो कोशिश करेंगे मुल्क तब्दील करने की। ओके, थैंक यू सो मच डॉक्टर जैदी। मुझे यहाँ अटेंडेंस के लिस्ट में करामत अली नाम नज़र आ रहा है, क्या ये पाइलर के ही करामत अली साहब हैं? अगर ये हैं तो मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि आप अपना माइक अनम्यूट करके कैमरा ऑन कर दें। एक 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 चीज में ऐड करना चाहूँगा डॉक्टर अकबर रेड्डी की बात में। जी जी, डॉक्टर अकबर रेड्डी ने जो बात की और की है, मैं सोचता हूँ कि इस मुल्क के अंदर भी एक जेन्युइन डेमोक्रेसी के लिए अटेम्प्ट हुई थी। एक 1954 में ईस्ट पाकिस्तान में इलेक्शन हुए थे और असेंबली को सिर्फ 2 महीने के लिए बर्दाश्त किया गया था, और फिर जब 70 में इलेक्शन हुए तो फिर तो उसको बिल्कुल ही बर्दाश्त नहीं किया गया। तो जब हम बात करते हैं कि जी हमें वो लोग चाहिए जो कि आवाम से करीब हों, आवाम के करीब हों और आवाम का मसला मसाइल को समझ के बात कर सकें, मेरा ख्याल है अगर 70 के इलेक्शन को भी तस्लीम कर लिया जाता तो इस मुल्क के अंदर भी तब्दीली का एक बहुत अच्छा अमल, जेन्युइन अमल गुजर जाता और बहुत सी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग बाद में ना करनी पड़ती। शुक्रिया। ओके, जी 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 करामत साहब, आप अपने अगर जी जी आवाज़ आ रही है आपकी? जी जी फरमाइए। मैं चाहती हूँ कि आप अपना थोड़ा इनपुट दें क्योंकि आप काफ़ी देर से यहाँ पे हैं वेबिनार पे और you are the best person to speak about this topic. अब आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप इसमें हैं वेबिनार में। जी फरमाइए। IMS की जहाँ तक बात है तो मैं पिछले 40 साल से अकबर रेड्डी का फॉलोअर हूँ। तो जितनी बातें अकबर रेड्डी ने की है मैं उनको इंडोर्स करना चाहता हूँ और इस लाना से जितना जल्दी मुल्क के अवाम को छुटकारा मिल जाए वो हम सब के लिए अच्छा होगा और अल्लाह ताला इन हुक्मरानों को पूरी हिदायत दे कि सिर्फ अपना ही ना सोचो और आम इंसानों के बारे में भी कुछ सोचे। जितनी जल्दी मैं तो समझता हूँ कि हमें अपनी अपने जो हमारा पहला हेड आ गया है बजट में जो डेट सर्विसिंग है, तो इससे पहले कि ये सारा बजट उसके हवाले हो जाए हमें इससे जान छुड़ानी चाहिए और वही कर्जे वापस करने से इनकार कर देना चाहिए। बहुत हम लोगों ने देखे हैं और बाकी जो जो हुक्मरान अपने लिए सबसे पहले एलोकेशन कर लेते हैं और फिर आवाम के लिए कुछ भी नहीं बचता है, उसको अपने पाँव पे खड़ा होना चाहिए। वो सर के बल तरक्की आप खड़ी हुई हैं और पहले जो है मतलब 3 करोड़ बच्चे अगर स्कूल से बाहर हैं तो सबसे पहला एलोकेशन उनके लिए होना चाहिए स्कूल में जाए।
बाद बाकी जो महरूम लोग हैं उनके बारे में सोचा जाए, और जो टेस्ट कर रहे हैं पिछले 73 साल से उनका नंबर आखिर में आने की जरूरत है, तो वो तरजीहत बदलना और जाहिर है जो सियासी समाजी जैसे अक्सर बात कर रहे थे कि जस्टिस की बात भी सोच लेनी चाहिए। ये दुनिया का एक मुल्क है जहाँ वो फ्यूडलिज्म अपनी बदतरीन शक्ल में कायम है जो यहाँ कॉलोनियलिस्ट ने कायम किया था, और हर साल हम नए एब्सेंटी लैंडलॉर्ड्स पैदा करते हैं और सारी जमीनें उनके लिए रखी हैं, और रूरल इकोनॉमी हमारी बर्बाद है। तो अब हम लोगों ने रिफॉर्म की बात करना छोड़ दी है, इंसाफ जो है वो बगैर रिफॉर्म के नहीं हो सकता, इसलिए तमाम तरजीहत को सीरियसली गौर करने की जरूरत है। और आपका बहुत शुक्रिया, आपने ये डिस्कशन ऑर्गेनाइज किया और इन चीज़ों को पब्लिक तक जाना चाहिए, और इन हालात को बदलने के लिए जो भी करना जरूरी हो उसको हमें सोचना चाहिए कि वो किया जाए। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सारे पैनलिस्ट का, और होपफुली काफ़ी लोगों ने बातें सुनी होंगी, और अगर मुमकिन है तो आप जो मेन पॉइंट्स आए हैं थोड़ी कोई एक छोटी सी पब्लिकेशन बना लीजिए और सुने तो बहुत जी जी जरूर बिल्कुल। तो बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच करामत साहब, मेहरबानी, तमाम साथियों को मेरा सलाम। मेहरून साहब, आप सवाल पूछना चाह रही हैं कुछ? अस्सलाम वालेकुम जी, मुझे डॉक्टर जैदी साहब और डॉक्टर अक्दस अफजल साहब से एक क्वेश्चन पूछना है। तो इसमें अभी बात हो रही थी प्रायोरिटीज की, मेरी क्वेश्चन का कुछ पार्ट तो डॉक्टर लुबना ने डिस्कस किया, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन की तरफ मैं डिस्कस करना चाह रही हूँ। जैसा कि पाकिस्तान, हम आईएमएफ की बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान अपने फाइनेंशियल सोर्सेज के लिए तो उधर जाता है, हमें अपनी इंडस्ट्री की पोजिशन और सेक्टोरल पोजिशन पता है, अब इसमें इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन की तरफ पाकिस्तान को आना चाहिए, शॉर्ट रन लॉन्ग रन पॉलिसीज अपनी बनानी चाहिए। अब इसमें मैंने ये पूछना था कि जैसे कुछ टाइम से हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग जो है उसकी तरफ नहीं आया, जबकि इंडिया बहुत टाइम पहले मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग जो है वो स्टार्ट कर चुका है। तो इंडस्ट्री साइड पे अगर हम इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन जो है, जैसे इसमें एक एग्जांपल है, देयर मस्ट बी वेरियस टाइप ऑफ कमोडिटीज वो कैन प्रोड्यूस एट होम, तो इसमें एक अब इसकी सोल्यूशन की तरफ भी थोड़ा सा मैं पूछना ये चाहूँगी कि अगर हम सोचें कि इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन में सिर्फ एक कमोडिटी मोबाइल फ़ोन को अगर हम देखें तो वो हमारा अच्छा खासा इंपोर्ट बिल जो है उसमें आता है, और इसमें अगर यहाँ पे चाइना के से एक पाकिस्तान ने सी पैक के थ्रू जितने भी प्रोजेक्ट्स और जितने भी एग्रीमेंट साइन किए, तो क्या वहाँ से कोई ऐसा सलूशन है कि पाकिस्तान अपने पास अपने होम कंट्री में मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग की तरफ जो है वो आ सके, और इससे फर्दर जो है हम इन फ्यूचर बजाय ये है कि आईएमएफ की तरफ हमें फाइनेंशियल रिसोर्सेज की तरफ देखना पड़े, हमारा अपना रियल सेक्टर जो है वो ग्रो करे और उसमें वेरियस कमोडिटीज इसी तरह से इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन जो है हमारे अपने कंट्री में हो, अपने कंट्री में चीज़ें प्रोड्यूस हों, और अगर हमारी इम्पोर्ट ये कम होंगी जो कि हैवी कॉस्ट है और हमारे इनपुट जो कि लीस्ट कॉस्ट है, यही हमारे बीओपी बैलेंस जो है उसको डिस्टर्ब करती हैं, तो इसी वजह से ये लॉन्ग रन में सोल्यूशन जो है ये पॉसिबल हो सकता है। मुझे सी पैक के थ्रू पूछना है कि क्या कोई पॉसिबिलिटी है कि फ्यूचर में गवर्नमेंट या हमारी अथॉरिटी इस तरह की पॉलिसीज जो है वो ले और टर्म्स एंड कंडीशन जो है वो दूसरे के साथ टाई अप करे। सेकंड, जो थोड़ी सी एक चीज मैं फील करती हूँ, हमारा इस वक्त जो सर्विसेज सेक्टर है उसमें भी हम देखते हैं कि जो हमें फील होता है कि इन फ्यूचर हमारा बिजनेस जो है वो एक्सपैंड करने की बजाय श्रिंक कर हो रहा है। उसकी कुछ एग्जांपल ऐसी भी हैं कि हम लोग ऑनलाइन जो खास तौर पे बिग सिटी में ऑनलाइन शॉपिंग की तरफ टेंडेंसी जो है लोगों की ज़्यादा हो रही है, जिससे हम लोगों का माइट बी फर्दर लॉस जो है वो इकोनॉमिक लॉस जो है लोगों को फेस करना पड़ सकता है। ये दो पॉइंट हैं जिसपे मैं पूछना चाहती हूँ, क्या सी पैक के थ्रू हम इस तरह की पॉलिसी में चाइना से कोई सपोर्ट ले सकते हैं, या अभी तक गवर्नमेंट ने कोई अभी किसी तरह की कंडीशन जो है या कोई सोल्यूशन जो है उनके साथ तय नहीं किया, हम बजाय ये कि
फाइनेंशियल सोर्सेज तलाश करें इंटरनेशनल लेवल पे, हम बिजनेस प्लान क्यों नहीं लेकर जाते उनके पास या उनसे क्यों नहीं सजेशंस लेते इस तरह की, ताकि हम गुड पॉलिसी जो है वो अपनी सेट कर सकें। जी जी डॉक्टर अक्तस। हेलो जी जी हाँ डॉक्टर अक्तस आप जवाब दें। वो एक्सपोर्ट्स की बात आप कर रहे थे ना, तो इसी से रेलेवेंट सवाल पूछा गया। मैं इन्होंने दो सवाल पूछे हैं, इन्होंने कहा है कि जो इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन इंडस्ट्रियलाइजेशन है या इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन उसकी तरफ हमें बढ़ना चाहिए। मैं कम्प्लीटली इसकी तारीफ करता हूँ। देखें, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन के बगैर आप भूल जाएँ कि आने वाले वक्तों में हम कम्पीट कर पाएंगे दुनिया से। आपको बेसिकली इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन करके अपनी नेसेंट इंडस्ट्री को वो प्रोटेक्शन देनी है कि वो इस काबिल हो जाए कि वो दुनिया के साथ कंपीट कर सके। आप लोग तो बहुत यंग हैं। मैं अलबत्ता मुझे वो ज़माना याद है जब हम एक ज़माने में इंडिया की मूवीज़ देखा करते थे, तो उसमें सिर्फ एक किस्म की गाड़ी नज़र आती थी, एम्बेसडर, और वहाँ पे उनका अपना कोका कोला और पेप्सी जो था वो अपना इंडिया में ख़ुद बनाते थे। तो बहुत लंबे अरसे तक इंडिया के अंदर इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन इंडस्ट्रियलाइजेशन चलती रही, जब तक वो इस स्टेज के ऊपर नहीं आ गए कि उनके पास इस किस्म का इंफ्रास्ट्रक्चर हो, इस किस्म की उनकी सोफिस्टिकेशन हो कि वो अपनी इकोनॉमी को खोलें और दुनिया से कम्पीट कर सकें, जो उन्होंने 1991 में किया और उसके बाद उन्होंने पूरी दुनिया से कम्पीट किया। तो मेरा ख्याल है कि जहाँ पे हमें एजुकेशन के अंदर इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है ताकि हमारा ह्यूमन कैपिटल उस लेवल पे आए, और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं वो IITs, IIMs, बल्कि उन बच्चों को स्कूल में लाने की, वो 25 मिलियन बच्चे जो आउट ऑफ स्कूल हैं उनको स्कूल में लाने की और क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को बेहतर बनाने की, हम उस इकोनॉमिक पॉलिसीज के आर्किटेक्चर की भी बात कर रहे हैं जो कि हमें वो स्पेस देगा कि जिसमें हमारी नेसेंट इंडस्ट्रीज इस लेवल पे आ जाएं कि वो दुनिया के साथ कंपीट कर सकें, वरना ये मुझे होता नज़र नहीं आ रहा। सेकंड, और इन्होंने फिर पूछा कि क्या सीपैक, देखिए मेरा तो ख्याल है कि हम लोगों ने सीपैक से कुछ ज़्यादा ही उम्मीदें उस्तवार कर ली हैं। सीपैक मुझे नहीं पता कि वो उसके कोई ऑन द ग्राउंड कोई फ़वाद हमें नज़र आएंगे या नहीं नज़र आएंगे, या मे बी ये एक तरह का मिलिट्री पैक्ट है with a certain rising superpower, और given कि दुनिया में किस तरह से नए alliances create हो रहे हैं। अभी आपने हाल ही में देखा G7 की meeting के अंदर उन्होंने China को almost एक threat के तौर पर identify किया western nations ने, और इसीलिए वो एक नया initiative लेकर आ रहे हैं जिसका नाम है build back better, कुछ इस तरह से उसका कुछ नाम है, कि जो कि China का जो ये क्या कहते हैं इसको, वन रोड वन बेल्टवे, कुछ इस तरह का ये जो सीपैक जिसका एक बेल्ट एंड रोड प्रोजेक्ट है उसके मुकाबले में लेकर के आ रहे हैं। उन्होंने ये भी प्रॉमिस किया है वेस्टर्न कंट्रीज ने कि वो 1 बिलियन जो कोविड वैक्सीन हैं वो दुनिया को प्रोवाइड करेंगे, स्पेशली हम जैसी कंट्रीज को। तो देखिए मुझे ही नहीं पता कि सीपैक की अफादियत कितनी होगी, क्योंकि पाकिस्तान एक ऐसी कंट्री है जिसने जो वक्त पड़ने पर अपना अलायंस चेंज कर लेते हैं। अभी जिसकी बात डॉक्टर शब्बर जैदी ने भी की थी, शब्बर जैदी कह दिया मैंने उनको, आई एम सॉरी, अकबर जैदी ने की थी, वो ये की थी कि अभी जो फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट है जो ये बता रही है कि पाकिस्तान अपनी जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन को लेवरेज करने की कोशिश कर रहा है इन ऑर्डर टू क्रिएट सम बार्गेनिंग रूम विद IMF। तो आई थिंक सीपैक के अंदर ज़्यादा उम्मीदें वहाँ से लगाना आई थिंक ये सही नहीं होगा गिवन व्हाट वी हैव। सर्विसेज सेक्टर का सवाल आई थिंक बहुत लंबा हो जाएगा, उसका जवाब मेरे ख्याल में उसका मैं ऑफलाइन जवाब दे दूंगा। मैं चाहूँगा अगर और लोगों के कोई सवालात हैं तो वो भी पूछ लें, और अगर डॉक्टर अकबर जैदी यहाँ पे हैं
या डॉक्टर रियाज शेख यहाँ मौजूद हैं, इनसे ये नेक्स्ट जब सवालों का जवाब देते हैं। रियाज शेख साहब तो हैं मौजूद जी। रियाज शेख साहब, पहले तो जहन में ये रखें कि माओ ने अपना चाइना किसी की इमदाद पे नहीं खड़ा किया, ना माओ ने चाइना को इसलिए मनाया था कि वो इमदाद बांटते फिरेंगे, वो अपनी बुजुर्ग बाजू पे खड़े हुए, और वो कौम थी जो कि अफीम लेने वाली कौम थी, जो अकबर बात कर रहे थे कि अफीम की कौम से निकाल के वो खिला उन्होंने फ्यूडल सोसाइटी से निकाल कर उस सोसाइटी में अपने आप को इन्वॉल्व किया, जो कि आज नज़र आ रहा है कि जी जो अकदस बात कर रहे हैं कि पूरी दुनिया शायद उनसे डरने लगी है, डरना नहीं चाहिए। बहरहाल ये तो दूसरी बात है। दूसरी बात जो अकदस बात कर रहे थे और सवाल आया कि जी एजुकेशन, मैं तो कहता हूँ आप ज़रा इस बात का जो फेडरल बजट आप देख लें उस एजुकेशन का, खासतौर पर एचएससी के लिए, उसमें दो तीन तो यूनिवर्सिटियाँ हैं जो सूफी यूनिवर्सिटीज़ बन रही हैं अकदस, जिसमें एक बावलपुर में बनेगी, एक जेहलम में बनेगी, एक शिकारपुर में बन रही है, एक भिटशाह में बन रही है, और कहाँ कहाँ बनेगी। तो मेरा सवाल ये है कि जो नेहरू ने अपने अपने जी आपको खुश होना चाहिए, आपको और मुझे खुश होना चाहिए, हमारे लिए ज्यादा जॉब्स क्रिएट हो रही हैं। हाँ, लेकिन सवाल ये कि क्या हम एक साइंटिफिक सोसाइटी क्रिएट करना चाहते हैं, हम एक लॉजिक सोसाइटी क्रिएट करना चाहते हैं, क्या हम आईआईटी का स्टैंडर्ड की चीज़ें करना चाहते हैं, या हम जो है वो जो अकबर कह रहे थे 400 रफीम ज़्यादा यूज़ करना चाहते हैं। सवाल ये है कि जी रियलिस्टिक रहें। सेकेंड मेरा पॉइंट ये जो आपने बात की थी, सिंगल नेशनल करिकुलम के साथ मैं अटैच हूँ, और जिस किस्म की मैं चीज़ें देख रहा हूँ, आप यकीन करें कि आने वाले दिनों में क्या होगा वो आप जानेंगे और आने वाली नस्लें जानेंगी, अब तक तो हम कुछ बचे हुए हैं आने वालों का। अगला सवाल ये कि आप देखें कि आप हाथ पर हाथ रख के बैठे हुए हैं कि जी अफगान वार होगी तो पैसा डॉलर्स में आएगा और हमारा काम हो जाएगा, 9/11 होगा तो पैसा आएगा और डॉलर में मिल जाएंगे, अब ये जी गवादर डेवलप होगा, सीपेक होगा तो जी हमें वो हमारा सारा काम कर देंगे। भाई किसी ने आपका काम नहीं करना, काम आपने खुद करना है, आप खुद नहीं करेंगे तो फिर बांग्लादेश भी आपसे आगे चला जाएगा। मैं सोच रहा था कि मैं नेपाल गया, नेपाल तो वो मुल्क है ना जिसने कि ये पूरी मॉइस मूवमेंट इतने अरसे तक भुगती है, आप जाके देखें नेपाल के अंदर कितने टूरिस्ट आते हैं, कितनी इकॉनमी चल रही है। हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब चीख चीख के मर गए जी टूरिस्ट इकॉनमी बनाएंगे, यार मुझे तो कई मैं पिछले 4-5 साल से जा रहा हूँ, मुझे तो कोई फॉरेन टूरिस्ट नज़र नहीं आया सवात में और चित्राल में, जहाँ 12 साल की बच्चियों को आपने सर से लेके पाँव तक नीले बुरके पहनाए हुए, कौन वहाँ पर टूरिस्ट आएगा। तो सवाल ये कि पोलिटिकल मॉन्गरिंग करना तो आसान है, लेकिन जो चेंज करना है वो चेंज करना तो बहुत मुश्किल है ना। तो हार्ड डिसीजन आप कह रहे हैं या अकबर कह रहे हैं, इट्स वेरी डिफिकल्ट, हार्ड डिसीजन लेने होंगे, नहीं लेंगे तो आप इसी तरह जो है वो रेंटल इकॉनमी चलेंगे, अपनी ज्योग्राफी को बेचते रहेंगे और ये ज्योग्राफी पर चलेंगे। सॉरी टू से ओके, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया शेख साहब। मेरा ख्याल है आप मुझे कुछ सवाल और मज़ीद नज़र नहीं आ रहे हैं, और आई होप डॉक्टर अकबर जैदी भी यहाँ मौजूद हैं। तो हमारा जो टाइम था ऑफिशियल एलोकेटेड फॉर दिस वेबिनार 4 बजे तक था, इट्स 4:27 नाउ, ऑलमोस्ट आधा घंटा जो है वो हमने ज़्यादा ले लिया है, लेकिन कोई बात नहीं, डिबेट इतनी इंटरेस्टिंग है कि इसमें जितनी बात हम करें मुझे लगता है कि बहुत कम बातें की हैं, जितने इश्यूज हम डिस्कस करें ऐसा लगता है कि 10,000 इश्यूज और हैं इसी से रिलेटेड, बहुत सारी बातें हैं और करने की, लेकिन इंशाल्लाह ज़िंदगी बाकी रही तो इस तरह के मज़ीद हम डिस्कशन और करते रहेंगे, और होपफुली जिनके लिए हम कर रहे हैं, हमारी जो नई नस्ल है, हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, वो इस बात को समझेंगे, जिनसे हम सारी उम्मीदें हमारी वाबस्ता हैं। आखिर में मैं एक बात सिर्फ ये कहूँगी कि पाकिस्तान की जो सॉवरेंटी है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहम है, और हमें ये समझना चाहिए कि ये किस पे डिपेंड कर रही है, ये बेसिकली हमारी फाइनेंशियल फ्रीडम और सेल्फ रिलायंस पे डिपेंड कर रही है और हमेशा करेगी। तो बजाय इसके कि हम शॉर्ट टर्म गेंस और शॉर्ट टर्म चैलेंजेस जो हैं जो हमारी इकॉनमी में हम फेस करते हैं उसको जो है हम क्लाउड कर दें लॉन्ग टर्म थिंकिंग और डायरेक्शन टूवर्ड्स टूवर्ड्स अचीविंग दी सेल्फ रिलायंस, ये मेरा ख्याल है कोई बेहतर स्ट्रेटजी नहीं होगी। तो बेहतर ये है कि हम जो है हमसे मुराद ये है कि हमारी नई नस्ल और उसके साथ जो हमारा एलीट गवर्निंग बॉडी है, जो हमारी गवर्नेंस का सिस्टम है और उसको रन करने वाले लोग हैं, वो इस बात को समझ लें और उनको अल्लाह ताला तौफीक दे कि वो इसके ऊपर अमल भी करें कि बेहतर पॉलिसीज लेके आएं, क्योंकि मुल्क है जैसे कहते हैं ना, जान है तो जहान है, मेरा ख्याल है मुल्क है तो हम भी ज़िंदा हैं, अदरवाइज़ तो दुनिया में कई मिसालें हैं कि जिनके पास मुल्क नहीं है
अपनी हुकूमत नहीं है, वहाँ पे इंसानों का क्या हाल होता है। तो आप हजरात का बहुत बहुत शुक्रिया। अकबर जैदी मेरे ख्याल नज़र तो आ रहे हैं मुझे, हैज़ ही लेफ्ट। तो अकबर का बहुत बहुत शुक्रिया, उन्होंने इतना टाइम दिया, ही इज़ अ वेरी बिजी पर्सन। डॉक्टर अकदस अफजल, आप भी यू आर ऑलवेज वेलकम टू कम टू AERC। आप काफ़ी अपना टाइम देते हैं और बहुत अच्छा डिस्कशन आपके साथ भी होता है, हमारे स्टूडेंट्स इससे बहुत लर्न करते हैं। और रियाज शेख साहब जो है, मैं इनकी बहुत शुक्रगुजार हूँ, आप भी काफ़ी मसरूफ़ शख्सियत हैं और आपने इस वेबिनार में आने की ज़हमत भी की, अपना टाइम भी दिया, थैंक यू सो मच। इंशाल्लाह फिर आपको मैं ज़हमत दूंगी तो फिर हम आएंगे, हो सकता है कि मज़ीद इसी मौजू पर बात करें या फिर किसी और मौजू पर करें। और जितने अटेंडेंस हैं यहाँ पर, हमारे स्टूडेंट्स हैं, मेहमान हैं, आप सबका बहुत शुक्रिया कि आपने बड़ी पेशेंस के साथ, तसल्ली के साथ बहुत अहम बातें, बहुत अहम डिस्कशन सुना, थैंक यू सो मच। अमीना, मैंने चाय पी लिया खुद, आप अकदस को पिला दें चाय वहाँ पर। अच्छा, जरूर जरूर, अकदस साहब चाय पी के घर एक दफा पिला चुकी है, एक दफा पिला चुकी है, लंबी बात करने के बाद एक और बनती है चाय। जरूर, बिल्कुल बिल्कुल, हमारे ऐसे की। थैंक यू, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।